like Bollywood. You know, Bollywood stars use a red tie, a red jacket, yellow shirt. It looks like a Bollywood. Boss has noticed that I sometimes keep changing my dress color in the middle of the meeting. No, that's that looks nice actually. Join karo. Video call kar raha hu main. So we are just waiting for our singer to join, and then we will have a lot of people already joining. I think we'll have good numbers. That's not a big issue. The issue is that it will go Facebook live, and we will start the program. I will do the press presentation, and I'll introduce the speakers, and then Dr. Shawl will speak, and Dr. Jack Lewin very briefly, and then we'll have one song. We'll have songs and then speeches, and more on the songs rather than speeches. And Dr. Shawl knows all the songs, so we have Kishore Kumar, we'll have Mohd Rafi songs, we'll have some new Kumar Shanu songs, and our singer, Mr. Vishal Srivastav. And also we'll have one of the music composer, Dilip Sen, who has directed music in 250 films. He'll be joining at 7:15. Then there will be two ministers. So Mr. Kailash Vijayvargiya will join, who will be singing one song for Corona Warriors. And then we will have Mr. Ramdas Athavale, Minister for Social Justice, will be joining at around 8:30. And then the Health Minister of Government of Uttar Pradesh will also join just to praise and appreciate the work of doctors all over the world. So I would like Dr. Shawl to speak a little more about doctors, numbers, or whatever the people have worked in America. And then I'll talk a little about India. And then we have a friend from Dr. Abdul Rashid Khan has joined from Pakistan. So he might speak a little about what Pakistan is doing, but more of songs rather than speeches this time. Dr. Mridal Kantitas, do you agree with this theme? It's very good, actually, because people are now almost flooded with webinars, scientific webinars. You know, every day, 3-4 meetings. In fact, today, I've got 3 meetings. And sometimes they are simultaneous. Actually, we are just working for 2 minutes. Our person is working technical part to make it Facebook live. So if it is not, he will be successful in a few minutes. And then we will have our singer, Dr. Pradeep Jain, has joined our colleague from Apollo Delhi. And I welcome him. And so we'll have a good singing. Let us start. I think Vishal has joined. Vishal is still because he was sitting in the studio. So as soon as Vishal joins, I will start the program. And I'm waiting for Dr. Jack Lewin because he must be joining very soon from America. He's very particular. He always joins. Dr. Kantidas, he joins very quickly. Eh? Yes, sorry, Vivek, you told something. I said Dr. Jack Lewin is very particular in time. This time he's not yet joined. I was thinking why he must be coming very soon. Yeah, he'll be joining. Dr. Pinto said he will be joining a little late. I think we should start the program as soon as Vishal joins, because we have to be time limited and we have a Vishal has come. यस मैं सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूंगा आदरणीय विवेक गुप्ता जी का उन्होंने इस लायक समझा और हमें मौका दिया और हिंदुस्तान के साथ साथ पूरी दुनिया के डॉक्टर्स को मैं प्रणाम करता हूं नमन करता हूं कि अगर आप लोग नहीं होते तो इस महामारी में शायद कितना मुश्किल हो जाता इसके लिए शब्दों में बयां करके मुझे लगता है कि नहीं किया जा सकता है और ये मेरी एक छोटी सी कोशिश है मेरा सौभाग्य है कि मैं आप लोगों के लिए कुछ गाके अगर कुछ पल के लिए भी आप लोगों को मैं खुश कर सकूं और
आप लोगों को मेरा जो भी छोटा मोटा अगर अच्छा लगे उसके लिए मैं बहुत बहुत अपने आप को सौभाग्यशाली समझता हूँ। आभार प्रकट करता हूँ आदरणीय विवेक गुप्ता जी का और तमाम जितने भी डॉक्टर्स हिंदुस्तान और हिंदुस्तान से बाहर से जो भी जुड़े हुए हैं उन सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार, थैंक यू सो मच। एक और बहुत खूबसूरत सा गीत ले रहा हूँ, आशा करता है कि आपको मैं अभी थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दूं। ऑफ कोर्स मैं इसको इंट्रोड्यूस करूंगा। Yes. और विशाल जी अपना इंट्रोडक्शन आप खुद ही करेंगे या मैं करूं? पहले आप अपने को इंट्रोड्यूस कर दीजिए, देन आई विल शेयर सम स्लाइड्स एंड देन वी विल स्टार्ट द वन सॉन्ग एंड देन वी विल हैव स्पीच बाय डॉक्टर फयाज शॉल एंड देन वी विल हैव सॉन्ग्स एंड सॉन्ग्स एंड सॉन्ग्स एंड सॉन्ग्स। सो विशाल जी आप, मैं चाहूंगा कि वैसे मैं थोड़ा सा दे दूं। विशाल श्रीवास्तव इज बेसिकली फ्रॉम कानपुर बट नाउ ऑल्सो लिव्ड इन दिल्ली एंड ही हैज बीन a very charismatic singer and he went to the idols. He lives in Bombay, but recently we have become very good friends. He's a very socially involved person and he has a voice like Kishore Kumar, but he can change his voice also. So he's a young man, about 35, I would say. And Vishal ji, kuch aur jod dijiye apne baare mein. Main Pradeep Mathur ji ko namaskar karta hoon, jo hamare Congress ke bahut hi important politician and neta hain. Aur ye अभी जुड़ गए हैं, मथुरा में रहते हैं, 4 times MLA एंड चीफ ऑफ द कांग्रेस लेजिस्लेटिव पार्टी। अगर उत्तर प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनेगी तो ही विल बी द चीफ मिनिस्टर ऑफ उत्तर प्रदेश, समथिंग लाइक दैट। नमस्कार प्रदीप जी, आपकी आवाज नहीं आ रही, आप अनम्यूट हैं। सॉरी मैं आपको अनम्यूट करना पड़ेगा अपने आप। प्रदीप जी अपने आप को अनम्यूट करिए। आपको अपने लैपटॉप से अनम्यूट करना पड़ेगा। यस, लेट मी टॉक अबाउट यू। डॉक्टर विवेक गुप्ता इज हैविंग द वर्सेटाइल पर्सनालिटी। ऑन वन साइड ही इज अ कोविड वॉरियर एंड द वॉरियर ऑफ अपोलो हॉस्पिटल, ऑन द अदर साइड ही इज इन्वॉल्व विद सो मेनी एक्टिविटीज व्हिच इन्वॉल्व द ह्यूमन नेचर एंड ही इज द वाइडली ट्रेवल्ड मैन। I am his one of the, I had been his patient also, and I am his well-wisher also. So I always keep on inviting him to visit Mathura Vrindavan to have darshans from of Lord Krishna, and he comes openly with his family. But he is a wonderful personality, and I appreciate whatever he does. Thank you very much for the nice words. So मैं अब स्क्रीन शेयर करके इस प्रोग्राम को शुरुआत करता हूँ। और दिस इज द प्रोग्राम विच इज दिस इज द वेबिनार विच इज बेसिकली आई विल शो यू द फर्स्ट स्लाइड। आई विल हैव ओनली फ्यू स्लाइड्स। सो डॉक्टर नमस्कार टू एवरीबडी एंड वी आर दिस इज अ प्रोग्राम विच इज अ वेबिनार सीरीज 21 मई 29 and this is basically a salute to corona warriors. So this is, theme is different and we have a 3 singers, Mr Ravi Tripathi, Vishal Srivastav is one of the important person. Ye awaaz hi nahi aa rahi, abhi aa rahi thi ke pehle? Yes sir, you are audible. Aa rahi hai aapki awaaz, bahut clear hai doctor. Acha acha acha, sorry, aapko Vishal ji aapko nahi aa rahi meri awaaz? आ रही आवाज, क्या आवाज आ रही है? जस्ट अ मिनट, देन आई हैव टू। ओके, आवाज आ रही है तो मुझे फिर वापस जाना पड़ेगा जो हम बोल रहे थे। बेटा कैसे जाएगा ये ऊपर? प्लीज सर कंटिन्यू। नहीं, कंटिन्यू कहाँ पे जाएगा ये? बिकॉज आई चेंज द सिस्टम। योर वॉइस इज कमिंग डॉक्टर। ओके, अब आ रही आवाज मेरी? कैन यू सी मी नाउ? यस, वी कैन सी यू एंड हियर यू एज वेल। ओके, आई हैव टू स्टार्ट अगेन। सॉरी विशाल जी, मेरी आवाज आ रही है आपको? आ रही आवाज आ रही है डॉक्टर गुप्ता, यू आर ऑडिबल। ठीक है, तो ये
Okay, the program theme is like this. So this is honoring, or I would say saluting, Corona warriors with live music. Other than Mr. Vishal, there will be people, Ravi Tripathi, who is a Bollywood singer, and Mr. Dilip Sen, who is a composer. Then we will have a few ministers joining us, Mr. Kailash Vijayvargiya, Mr. Ramda Thavle, Mr. Jai Pratap Singh ji, and Mr. Ashwini Chaube. Pradeep Mathur ji has already joined. And Dr. Fayaz Shawl has joined. Dr. Jack Lewin from USA will join. Dr. Das has joined. My father, Dr. M.L. Gupta, will be joining soon. And then my Chinmay Gupta. And Dr. Foster Pinto, he said he might be coming very late at around 8:45. So coming on to the next slide, global perspective till today, 15 crore people have been affected. More than 31 lakhs deaths. India, we have 2.77 crore people infected. Cases, 23 lakhs. Deaths, more than this. We have wave two going on. Dr. Shal knows, Dr. Kanti Das knows. This is very sad. USA is not behind. We have 5.9 lakhs deaths. And Apollo is treating the corona from the beginning. We have just telling you about the number of people who have been infected. The total doctors in India is 12.5 lakhs only. This is just to tell you the information. We have hospital beds, which is 19 lakhs. We have only 1.7 lakhs ICU beds. And we have only 49,000 ventilators. This is the data from last year, April. I think this has gone, must have gone up because we have bought more ventilators. So we have only 19 lakhs hospital beds. Total doctors worldwide is only 10 million, 92 lakhs. Not too much, in fact. Now with the pandemic, we understand the importance of doctors. In India, more than 750 doctors have died, and more so in wave two. So this has been the problem. And today, as vaccination is going on, but we have two more important treatment medicines, which is 2DG and monoclonal antibodies. So I'll not take too much of time. So now we have to start I will stop sharing it. And I request Vishal Srivastav to sing an inaugural song. And then we will have Dr. Fayaz Shawl. Dr. Shawl, I will request you to continue to stay with us. Enjoy the music, that's more important. And Vishal, can you hear me now? Vishal? Okay, Vishal is not there. So hi, Dr. Shawl, can you? Dr. Shawl? Yes. Okay, please continue your small speech without the slides, as you said, regarding American perspective of coronavirus disease. As you know, this dreadful disease is around the world. And I think if you know, the USA has the largest number of cases, about 33 million, and the India is the second, is 27 million. But I think with the help of social distancing, masking, vaccination, we are really used to have 200,000 cases a day. We're down to 20,000 in the country. In some states like here in Washington, D.C., corona is less than 1%. In fact, because of this social distancing, masking, and vaccination, we are, in the last 7 days, have a mask mandate that you don't need to wear a mask if you have been vaccinated 2 weeks after the last dose. And we have opened the shops, the restaurants. Our admissions are rare. In my hospital, we used to have at one point 150 COVID patients. I think we have one as of yesterday. And what is also interesting is that I think the vaccination has made a tremendous difference. We have got Pfizer, Moderna, and J&J. So 2 weeks after your last dose, well, now federal mandate, you don't need to wear a mask, whether you're indoor or outdoor. As of yesterday, we have 50% of the US population, there's 160 million people have both doses, and 70% of the adults have received at least one dose. We just started vaccinating students from age 12 to 15, Pfizer. And we have an incentive to. The thing is, we have so much of available vaccination, about 300 million a day, which has gone down because a lot of people, about 20%, don't want vaccination. So we have a $1 million
lottery is going on for people as an incentive to get vaccinated. And students between 12 and 15, if they get vaccinated, they will get free education. I think that's what we have to rely on now. The vaccination is more important. I think population like in India, how you can do social distancing, people who live in the, you know, one room, four or five people. I think that is the key thing. The control is really lockdown to start with, which we did here for a long time. I'm coming back. I'm telling them to message Vivek Gupta ji. Ko message kijiye ke main... I'm sorry, somebody wants to talk something. Can you hear me? Yeah. Okay, so really, that's from the perspective of the patient. From the hospital standpoint, as I said, there was time, you know, we were overwhelmed with patients, and which happened, I say in the last 3 months, we have made tremendous progress. I think that is to the strict mandate of masks, social distancing, and now the vaccination. And we have now the data just published that if you are fully vaccinated with these vaccines, I don't know the other studies, that after 2 weeks, you don't need a mask, whether you're indoor or outdoor. We have opened the shops, we have opened the restaurants. As of tomorrow in Washington, there's no requirement of mask whatsoever, whether you're indoor or outdoor. So I think this is a condition which can be controlled. But I pray that what has happened in the US will happen to the India, because you know you really have right now things going on. I'm very sad to see the deaths and the misery, what is happening in India. We all feel about that. We lost in the United States 593,000 people. But what was interesting about death, the majority of an older population in their 80s and 90s, that's why we vaccinated that group first, and then the adults. So really, I think that's all I want to say. I'm more than happy to answer any questions so that it's a lively discussion. So I'm gonna stop here and ask anybody to ask me any question regarding US and COVID. Dr. Vivek, you are mute. Okay, I said I would like to know, Joe Biden has been a little more proactive in starting a no mask system, because I feel personally that you can't take corona so lightly. And you know, the US was the worst affected country in the wave one, and your numbers of deaths have been so much. You have not fully vaccinated the country. You never know the mutant virus, when the mutation comes up. I mean, this is what my thought process. I think no mask strategy has come down a little too early, as personally I feel. And secondly, I wanted to know that at this point of time in USA, are you doing regularly monoclonal antibodies, or it is not completely available? Oh, I think if somebody comes with the corona, there are two types of patients. One are totally asymptomatic, and they need isolation for 10 days at home. If you're symptomatic, they get first dose of monoclonal antibody. As an outpatient, they're sent home. And the only patients who are being admitted are the one who desaturate, you know, O2 saturation less than 90%. Then they will get remdesivir, steroids like a decadron, very effective, and that's all, and the anticoagulation. But as I said, our numbers have so much gone down. We used to have in the US 7,000 patients in the hospital. We're down to 450. Like in my institution, we used to have at least 20 to 30 in the ICU. We have zero. I still believe that the best way of controlling this disease, like we did in US, is vaccination. What they did in UAE, in other countries,
have shown tremendous. See, yes, you can put a mask on, you can do socially distance, but you have to make plans to do vaccination. I think that is the key thing. But answer to your question is yes, but we do freely, very easily, everybody first dose of monoclonal antibody. It has been shown to reduce the hospitalization, but they get an infusion, then they're discharged. But you don't need any medicine if you're asymptomatic and you just hit a positive COVID. You just stay home, isolate yourself just for 10 days, and you don't need to repeat the test. I just got a message from Dr. Jack Lewin is joining in 5 minutes. There is some technical issue because Mr. Vishal Srivastav was audible to us, but he was not able to hear anything from my side. He has restarted his computer. So in the meantime, let us keep talking here. I'm sorry for the people who are waiting for the aap log wait kar rahe hain gaane ke liye, aur main bhi usi ka wait kar raha hoon, aur gaane hi gaane honge. Aap please don't quit. Aap join karke wapis rahiye. Or is me, Dr. Shawl, my question was that, is it not too premature to stop masking in America? Let me tell you, let me give you an answer to the question is, we're talking a country now who's to get 300,000 a day, we're down to 23,000 a day. In some states, there's no corona. Second, 70% have received at least one dose, 50% are vaccinated, 170 million have been vaccinated. So we have another study that if you are fully vaccinated, I'm talking if you're fully vaccinated, 2 weeks later, you don't have to wear a mask because we did the study. People. I think if you are not vaccinated, absolutely, you should wear masks and social distances. It's only, the data is on Pfizer vaccine. The data is on Moderna and J&J. Who don't have the data on other vaccines. Okay, I completely understand. So let us have our singer, Mr. Vishal, to come in. Vishal, please start your video. Are you able to hear me? Aapko awaaz aa rahi hai meri, Vishal ji? Mr. Vishal? Vishal, can you speak a little? Boli aap. Aap Vishal ji gana gaiye. Aapki awaaz, aap boliye. Ji, meri awaaz aa rahi hai. Aapki awaaz aa rahi hai. Aapko meri awaaz aa rahi hai. Ji, bilkul aa rahi hai. Aur ek bada hi khoobsurat gana gaane se shuruaat kar raha hoon. Aur aasha karta hoon ki aap sabhi ko pasand aayega aur कुछ ऊपर नीचे हो तो आप सभी से क्षमा प्रार्थी हूं. Thank you.
रहे जीवन भर तेरे लिए मैं गाऊं तेरे लिए मैं गाऊं गीत तेरे बोलों पे लिखता चला जाऊं मेरे गीतों में तुझे ढूंढे जग सारा छूकर मेरे मन को किया तूने क्या इशारा बदला ये मौसम लगे प्यारा जग सारा छूकर मेरे मन को किया तूने क्या इशारा आशा करता हूं कि आप सब लोग एंजॉय कर रहे हैं आज की शाम हमारे देश की धड़कन आन वान शान डॉक्टर्स के नाम बहुत बढ़िया we are enjoying Vishal ji आभार आजा तेरा आंचल है प्यार से मैं भर दूं प्यार से मैं भर दूं खुशियां जहां भर की तुझको नजर कर दूं तुझको नजर कर दूं तू ही मेरा जीवन तू ही जीने का सहारा छूकर मेरे मन को किया तूने क्या इशारा बदला ये मौसम लगे प्यारा जग सारा छूकर मेरे मन को किया तूने क्या इशारा थैंक यू सो मच आभार बहुत बहुत धन्यवाद आशा करता हूँ कि आप लोगों को थोड़ा सा सुकून मिला होगा कोशिश की है छोटी सी अहमद साहब देख रहा हूँ मैं अभी आपको just to introduce Dr. Jack Lewin who is a very important friend from America he has joined US Dr. Lewin can you just unmute yourself Dr. Jack Lewin Please unmute yourself. Yes. Hello, and congratulations, sir, and thank you to all of you who have contributed so much to the health of your nation in this this terrible crisis. But thank you for your heroic actions. We're so proud of what you have all done. You know, Vivek, back in the beginning of COVID, New York City here where I am was so badly affected. And in fact, our hospitals were overrun. We ran out of supplies. We were unable to really respond effectively. we've made such a lot of progress. But now that your country has been so severely affected, we're proud of all of you in healthcare for the work that you do, for the contributions to society, and for your assistance to your brothers and sisters. Thank you so much. That is true, and thank you for coming and joining this place. And you please continue, because there are Hindi songs, I know you might not be understanding everything, but my music is beyond language. So I hope you'll, beautiful. I'm sure that you'll enjoy. Vishal, you. Yes, I wanted yes. your to increase your little volume. Aapka thoda volume kam hai. Okay. So aap awaaz thoda sa badhaiyega, apna volume change badha dijiyega. Yes. And you are singing wonderful. What is the next song now? And Dr. Shawl, just say hello to Dr. Shawl is here. Ali Rajesh Khanna. Dr. Lewin, Dr. Shawl is already here. Can you see him? Yes, I can. Hi, doctor. Hi, how are you? How are you? Good to see you. I'm so happy. What was New York before and what is today is a 19-day difference. I think thanks to vaccination and our early, masking and social distancing. I think the vaccination has been a game changer, right, Jack? Absolutely. You know, we're so fortunate the vaccines work so well. Yes. And even people who had COVID before
are benefiting from the vaccine because it boosts their immunity and actually protects them against the variant strains of COVID. So the vaccines are a wonderful gift, and we're so fortunate to have them. And we need to make sure that everyone on the whole planet has access to vaccine. Absolutely. I think I just heard that President Biden is going to share vaccines to India and other places because we have a lot of vaccines here. Yes, we do. We're very fortunate. We are short of vaccine. We'll discuss that. We are short of vaccines in India. We hope that we can get Pfizer or Moderna or J&J soon, because there's always a debate on television, which I'm sharing, that how can we improvise upon the vaccination status in India. So we'll talk that later on. And if Joe Biden becomes a little more positive towards our country, he should start thinking that we can get something like 50 lakhs doses or 5 million doses every day. We are in sharp shortfall of vaccination, and we need that really dire urgently. So let us start with, again, with Vishal Srivastav, coming back to the second song. Which is the second song, please, Vishal? Yes, sir. Bada hi khoobsurat gana hai, aur ye mera saubhagya hai ki aaj mujhe itne bade mahan logon ke darshan hue aapki wajah se. Adaniya Vivek Gupta ji, main bahut ek baar fir se aapka dhanyawad, aabhar, aur jitne bhi doctors mujhe dekh rahe hain unko main pranam karta hun aur naman karta hun. और बस कोशिश कर रहा हूं एक बड़ा ही खूबसूरत गीत, आशा करता हूं कि आपको पसंद आएगा. साया देख के तुम जाने जहां शर्मा गए, अभी तो ये पहली मंजिल है, तुम तो अभी से घबरा गए. मेरा क्या होगा सोचो तो जरा, आए से न आए भरा कीजिए. सिवा दिल का ठिकाना और नहीं, जचता ही नहीं आंखों में कोई, दिल तुमको ही चाहे तो क्या कीजिए. ओ मेरे दिल की चैन आए मेरे दिल को दुआ कीजिए. Mm-hmm.
गिर के संभल सकता हूँ मैं तुम जो पकड़ लो हाथ मेरा दुनिया बदल सकता हूँ मैं मांगा है तुम्हें दुनिया के लिए अब खुद ही सनम फैसला कीजिए ओ मेरे दिल के चैन मैं चाहता हूं आप सब लोग भी गाइए इस गाने को ओ मेरे दिल के चैन ओ मेरे दिल के चैन बहुत बढ़िया आपने गाया और अभी इसमें जितने भी लोग जुड़े हुए हैं उसमें anybody would like to sing a song तो एकाध गुनगुना सकते हैं हमारे साथ खुशबू यादव जी जुड़ी हुई हैं आदरणीय डॉक्टर अहमद साहब को देख रहा था आदरणीय विवेक गुप्ता जी सर एंजॉय कर रहे हैं और साथ में मैम से भी कह रहे थे कि भाई ये गाना मतलब एक वो ना काका साहब वो ये मेरे जीवन साथी और डॉक्टर साहब आपका भी गाना आपने भी विवेक गुप्ता साहब ने भी कहा कि मेरी भीगी भीगी सी पलकों पे पत्थर के सनम कहा क्या मतलब ये क्या है ना कि इतना अच्छा लगता है कि मैं तो इतना जानता हूं कि हमारे जो डॉक्टर्स हैं चाहे हिंदुस्तान में हों या दुनिया के किसी भी कोने पे हों डॉक्टर वाकई में भगवान का रूप हैं और कहीं ना कहीं इतनी अहम भूमिका इस कोरोना काल में निभाई है पूरी दुनिया के अंदर और अगर डॉक्टर्स नहीं होते और डॉक्टरों ने सहयोग नहीं किया होता उन्होंने अपनी फैमिली नहीं देखी अपने बच्चे नहीं देखे सिर्फ और सिर्फ देश की सेवा देखी अपना फर्ज देखा अगर आप लोगों को जितना धन्यवाद किया जाए शब्दों में मुझे लगता है वो बयां करना बहुत मुश्किल है मैं धन्यवाद करता हूँ आदरणीय विवेक गुप्ता साहब का कि मेरी मम्मी को कोविड हो गया था और उनकी बदौलत एक नया जीवन मिला अगर आप सब लोग नहीं सहयोग करते दिल से और अपनी फैमिली का बिल्कुल चिंता करें तो रोड पे लाशें होती आप लोगों को जितना देश दुनिया जितना धन्यवाद करे सलाम करे आपको सलूट है सर कि आप लोगों ने जो किया उसके लिए मैं कोटि कोटि धन्यवाद करता हूं और अगर मैं कहीं भी आप लोगों के लिए मैं दे तो कुछ नहीं सकता हूं लेकिन अपनी गायकी से अगर कहीं भी आप लोगों को सुकून आपके दिल को मेरे गाने से पहुंच सके तो मैं अपने आप को बड़ा ही सौभाग्यशाली और किस्मत वाला समझूंगा बहुत बहुत धन्यवाद आभार बहुत बहुत And anybody would like to sing? Dr. Shawl, you want to sing something? Or we start another? Dr. Shawl? No, I'm, you know, I may not understand the songs, but I love the music. Thank you. Thank you so much. It makes you to want to dance, you know, and not to stay stationary. It was wonderful. Vishal, it was fantastic. ठीक है आप दूसरा गाना गाइए अपना विशाल जी तब तक अभी अपने त्रिपाठी जी भी ज्वाइन करने वाले हैं और दिलीप सेन साहब से बात हुई 10 मिनट वो भी ज्वाइन कर रहे हैं आदरणीय विवेक गुप्ता जी ये गाना आपको डेडिकेट कर रहा हूँ ये आप ही ने फरमाइश की थी मेरी भीगी भीगी सी और उसके बाद पत्थर के सनम में दो गाने कंटिन्यू ले रहा हूँ इजाजत हो आपकी तो पत्थर के सनम बाद में करिएगा पहले भीगी भीगी कर दीजिए चलिए आपके लिए भीगी भीगी सी मेरी भीगी भीगी सी पलकों पे रह गए जैसे मेरे सपने बिखर के जले मन तेरा भी किसी के मिलन को अनामिका तू भीतर से मेरी भीगी भीगी सी भीगी सी पलकों पे रह गए जैसे मेरे सपने बिखर के जले मन तेरा भी
किसी के मिलन को खाना मीठा तो भीतर से मेरी भीगी भीगी सी enjoy बराबर आ रहा है अभी किसी ने कहा कि साउंड नहीं आ रहा है ऑल डॉक्टर आ रहा है आ गया और यस ओके गुड गुड यस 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 थोड़ा सा बस ये है कि बीच में थोड़ा सा आवाज आती है थोड़ा डिस्टर्ब माफी चाहूंगा थोड़ा सा म्यूट गाने के टाइम अगर आप सब लोग म्यूट रखें अब मैं सबको म्यूट कर रहा हूं यस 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 एंजॉय होगा और मुझे छोड़ दीजिएगा सर अगर मुझे कर देंगे तो नहीं आएगा मैंने गलती से आप ही कर दिया था हंसना होना चाहिए क्योंकि मजा आता है चलिए सर एंजॉय कीजिए मैं किसी और करना चाह रहा था आप ही को म्यूट कर दिया मैंने आग से नाता नारी से रिश्ता काहे मन समझ ना पाया आग से नाता नारी से रिश्ता काहे मन समझ ना पाया मुझे क्या हुआ था एक बेवफा पे आए मुझको क्यों आया तेरी बेवफाई पे हंसे सारा गली गली गुजरे जे घर से हम तेरा भी किसी के मिलन को जैसे मेरे सपने बिखर गए जले मन तेरा भी किसी के मिलन को खाना लिखा तो भीतर से मेरी भीगी भीगी सी बहुत बढ़िया थैंक यू सो मच शुक्रिया आप सभी का कि आप लोग एंजॉय कर रहे हैं और भी अभी तो शाम शुरू हुई है हमारे साथ लेजेंडरी लोग हैं देश की धड़कन देश की शान आन वान हमारे डॉक्टर्स भगवान स्वरूपी हैं और धन्यवाद और दूसरा हमारे साथ लेजेंडरी आज म्यूजिक डायरेक्टर दिलीप सेन साहब जुड़ जाएंगे और आदरणीय रवि त्रिपाठी जी दिलीप सेन साहब एक ऐसे म्यूजिक कंपोजर हैं सर बताना चाहूंगा अगर इजाजत है दो लाइनें उनको आ जाने दीजिए था बताइए उनको आज उनको आने के बाद जी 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 देखवे ईश्वर एनी कमेंट्स फ्रॉम एनीबॉडी कोई और गाना जाना चाहेंगे इस बीच में या मैं गाता रहूं ऑडियंस जी बिल्कुल आई थिंक दिस इज फैंटास्टिक विवेक आई वांट टू जस्ट डांस ऑन दिस म्यूजिक इज फिनोमिनल बेटर देन गिविंग द टॉक्स बिकॉज़ यू कैन गो एंड ऑनलाइन एंड गूगल ऑल द इंफॉर्मेशन बट यू वोंट गेट दीस सॉन्ग्स in live that's true thank you very much you please dr shawl has been a legendary cardiologist for everybody like me again introduce him he's basically from kashmir
But the very beginning, he went to Washington and he has done a lot of new research, new things for the treatment and planning for interventional cardiology. And he's my big orator and personal friend. I am really obliged. He did a live case from Dubai, you remember, when we did the first Indo-European course in Vigyan Bhavan. That was early January 2008. You did a live case when Dr. Alan Krebier was in Delhi, and you did a live fantastic case from Dubai, which hospital I don't remember. It was Zuleika Hospital, Dubai. Zuleika Hospital, yes, yes. And that was a very complex case, and you gave a fantastic talk at that time. Okay, Vishal, please continue another song, and then we'll have Dilip Sen and Ravi Tripathi joining in. Yes, yes, yes. Koshish, sir. Enjoy this song and Julie. जब किसी को किसी से प्यार हो जाए जाने कहां कब किसी को किसी से प्यार हो जाए ऊंची ऊंची दीवारों से इस दुनिया की रस्में तेरे बस में जूली ना कुछ मेरे बस में दिल क्या करे जब किसी को किसी से प्यार हो जाए जाने कहां कब किसी को किसी से प्यार हो जाए जैसे पर्वत पे घटा झुकती है जैसे सागर ऐसे किसी चेहरे पे निगाह रुकती है जैसे पर्वत पे घटा झुकती है जैसे सागर में लहर उठती है चेहरे पे निगाह रुकती है ओ रोक नहीं सकती नजरों को ना कुछ मेरे बस में जूली ना कुछ मेरे बस में दिल क्या करे जब किसी को किसी से प्यार हो जाए जाने कहां कब किसी को किसी से प्यार हो जाए
तेरी याद में सब को भुला दूं, दुनिया को तेरी तस्वीर बना दूं, मेरा बस चले तो दिल चीर के दिखा दूं, आ मैं तेरी याद में सब को भुला दूं, दुनिया को तेरी तस्वीर बना दूं, मेरा बस चले तो दिल चीर के दिखा दूं, ओ कौन रहा है साथ लहू के प्यार तेरा नस नस में, ओ ना कुछ तेरे बस में झूली ना कुछ में जब किसी को किसी से प्यार हो जाए, जाने कहाँ कब किसी को किसी से प्यार हो जाए, ऊंची ऊंची दीवारों से इस दुनिया की रस्में, जब किसी को किसी से प्यार हो जाए, जाने कहाँ कब किसी को किसी से प्यार हो जाए। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद, आभार, बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बढ़िया। लेट मी इंट्रोड्यूस माय कलीग एंड फ्रेंड डॉक्टर मुकुल वर्मा। जी डॉक्टर मुकुल वर्मा ही इज ऑन फोन। डॉक्टर शॉल वांट टू से समथिंग। यस आई जस्ट वांट टू कांग्रेचुलेट यू यश विशाल, फिनोमिनल सॉन्ग, आई वांट टू गेट अप एंड डांस। इट्स माय प्लेजर सर, थैंक यू सो मच, आभार, बहुत बहुत धन्यवाद। इंग्लिश सर मुझे बहुत कम आती है, थोड़ी थोड़ी आती है सर, ज्यादा नहीं आती है। वो ये कह रहा है कि मेरा मन कर रहा है डांस करने का। अच्छा डांस करने का मन कर रहा है तो उनको कह दीजिए चले जाइए अपने सपनों में कि मेरे सपनों की रानी कब आएगी, इस पे करेंगे डांस या रूप तेरा मस्ताना। रूप तेरा मस्ताना मेरे सपनों की रानी कर दीजिए। लेट मी जस्ट से हेलो टू माय फ्रेंड डॉक्टर मुकुल वर्मा। यस हु इज हियर बट आई थिंक ही इज ऑन फोन, so I will introduce him a little later. Dr. Verma, are you listening to me? Okay. अगर आपको कोई गाना गाना हो तो बता दीजिएगा। I would like to continue here. तब तक दूसरा गाना शुरू कर रहे हैं। चलिए सर आप सभी लोगों के लिए बड़ा ही खूबसूरत गीत और मैं चाहता हूँ सब लोग enjoy करते रहें। आप unmute करिए, अपने को unmute करिए Dr. Verma. Just a minute. मैं कह रहा हूँ आप लोग I'll join in 5 minutes. आप यू कंटिन्यू इट्स वेरी नाइस साउंडिंग वेरी नाइस। आभार धन्यवाद आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर। ही इज अ सीनियर न्यूरोलॉजिस्ट वेरी सीनियर वेल नोन न्यूरोलॉजिस्ट इन आवर अपोलो हॉस्पिटल। ये मेरा सौभाग्य है आप लोगों के मतलब साहब ने ये जो भी विवेक गुप्ता जी को मैं पहले तो धन्यवाद करना चाहूंगा बार बार करना चाहूंगा क्योंकि आप लोग हैं तो मुझे लगता है कि हर इंसान आज की डेट में जिंदा है क्योंकि बिना डॉक्टर्स के मुझे नहीं लगता है कि कोई भी इस समय चल सकता है। तो डॉक्टर्स के लिए मैं प्रार्थना करता हूं परमपिता परमेश्वर के आप और आपकी फैमिली हमेशा स्वस्थ रहें और हेल्दी रहें क्योंकि आप रहेंगे स्वस्थ तभी तो हम सब रहेंगे हेल्दी। चलिए एक बड़े खूबसूरत गीत को डेडिकेट। थोड़ा आवाज बढ़ाइए थोड़ा माइक आसपास पास करिए आप जरा माइक आ रही है अभी आ रही है आवाज आ रही है थोड़ा सा बढ़ा दीजिए बराबर आ रही है। मेरे सपनों
Thank you so much. Thank you. Thank you so much, Vishal. Dr. Jack Lewin, I would like to tell him, he's from America. Dr. Shan knows everything in India, but Dr. Jack does not know. These are the songs of mid of 1970s, 80s, 90s. I don't know whether you heard about, you must have heard about Amitabh Bachchan, but I don't know whether you heard about Rajesh Khanna, who was the first superstar of India, Bollywood. Have you heard of him? I'm so honored to be here with you today. Yes, I've heard of him. Fantastic. This was a song which was filmed on him, and that was something like 1972-73, and we were very small young people at that time. Yes. Dr. Shawl is knowing everything, so I thought let me just tell a little more about this Bollywood singing, and we'll have continue another because we have two more singers will be joining us, and so at this point of time, another song by you or or you want to have a break and somebody else, let me introduce, we'll have two people who have a birthday today. So you have to sing a birthday song so the other person also joins a little later. उससे पहले मैं एक गाना dedicate कर रहा हूँ अपनी तरफ से आप सभी को. बड़ा ही खूबसूरत गाना है. इसी एक काका साहब की फिल्म है और किशोर दा का खूबसूरत गाना है. कोशिश करूंगा इसको गाने की. और जिनका जन्मदिन है उनको भी ये गाना डेडिकेट कर रहा हूँ. इंजॉय कीजिए प्लीज. दीवाना लेके आया है दिल का तराना. दीवाना लेके आया है दिल का तराना. देखो कहीं यारों ठुकरा ना देना मेरा नजराना. दीवाना
जीवन में आना दीवाना लेके आया है दिल का तराना दीवाना लेके आया है दिल का तराना Thank you so much. बहुत-बहुत धन्यवाद. आभार आप सभी का. Vishal, it was exciting and exhilarating. You have a great voice. Thank you, Vivek, for getting such a talented people on the show. I've never, आभार, धन्यवाद आप. Never seen like this before in a cardiology show. Yes, sir. What do you think is for the first time? Dr. Mrilal Kanti Das will agree. Something has to be, every time has to be first time. But this is just to salute the doctors. You see, under stress, the whole country, the doctors especially, are under tremendous stress in India. When we come to hospital, we feel that we have triple mask, whether we will get infected or not, we are vaccinated. Still, a lot of people have died even after double dose of vaccination. I'm talking of doctors. So I thought, let us do a small change. And so I welcome Mr. Dilip Sen has joined. He's a music composer who has got more than 250 films directed by him and composed by him. Yes. A lot of people might not have heard of him. A lot of people might have heard of him. So, agar aap Vishal ji, aap inko introduction de inka, Dilip Sen ji ka. Nahi, main sabse pehle Dilip saab ko pranam karta hoon, chan sparsh karta hoon. Main suraj ko dikhane wali, diya dikhane wali baat ho jayegi. Dilip Sen saab, the industry Bollywood legendary music director hain, khud bhi bahut acha gaate hain aur sabse badi baat hai ki maine to bachpan se hi gaane sune hain aur ye mera saubhagya hai. Aabhar, sabse pehle dhanyawad aadarniya Vivek Gupta ji ki ye itne khoobsurat function mein mujhe seva ka mauka diya aur itne guni legendary music director composer. और दिलीप सेन साहब के बारे में मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि एक ऐसे म्यूजिक डायरेक्टर हैं पूरे हिंदुस्तान नहीं पूरे वर्ल्ड के, जिन्होंने एक गाने का म्यूजिक ऐसा कंपोज किया जिसके 57 अंतरे रिकॉर्ड हुए और जिस गाने का वो एक सीरियल का गाना किस्मत का तो यही फसाना है. और जब मैं छोटा था 5-6-7 साल की उम्र से वो गाना गलियों में बजता था, वो फीमेल की वॉइस और वो पीछे से हंसना है तो कभी शानू दा का, और मैं शानू दा का भक्त हूँ.
और साथ में आज मेरा सौभाग्य दिलीप साहब के साथ मुझे बैठने का मौका मिला है। हमेशा कभी भी फोन करता हूं तो सर हमेशा आशीर्वाद मुझे देते हैं, तो सर मैं क्या कहूं, मैं इस लायक नहीं समझता हूं कि आपके बारे में कुछ कहूं, लेकिन आप सुनिए सर, लेजेंडरी हैं सर, आपने जो दे दिए हैं वो गाने अमर हैं सर हमेशा। नहीं, आई रिस्पेक्ट यू, आई लव यू, जितने मेरे महान भाई और सारे लोग जो बाहर सामने बैठे हैं सबको मेरा नमस्कार प्रणाम। मैं माफी चाहता हूँ, मैंने आना था 7:30 बजे मगर मैं लेट हो गया। विशाल जी आपके लिए इतना ही कहूंगा बेटा, जब भी आपको देखता हूँ तो मैंने ये देखा आपके लिए, पहले एक दो शेर मैं कह दूं अपनी फिल्म के ही जी। डॉक्टर साहब जरा सुनिएगा आप ये, विवेक जी सुन रहा हूँ, ये आप लोगों में भी जाता है क्योंकि आप लोग भी जिस तकलीफ में आके लोगों की जो सेवा की, खिदमत की, जो आपको एक टाइटल मिला कोरोना वॉरियर। देखिए एक वॉर तो जो हमारे सरहद पे होती है, जो बम से या गोलियों से लड़ी जाती है, मगर आप लोगों ने जो लड़ी है लड़ाई, उसका जवाब नहीं है सर, उसकी मिसाल नहीं दी जा सकती कि सेक्रीफाइस कर करके आप लोगों अपना घर बार छोड़ छोड़ के अपनी सिक्योरिटी तो क्या रखते होंगे, मगर किस हिसाब से आप लोगों ने कोरियर वॉरियर बन के लोगों की सेवा की। तो मैं आप लोगों के लिए कहना चाहूंगा, तू चला जो अपनी तलाश में तो कहां कहां से गुजर गया, तू चला जो अपनी तलाश में तो कहां कहां से गुजर गया, था कदम कदम पर इम्तिहान, हर इम्तिहान से गुजर गया। तो आप लोग हर इम्तिहान से गुजरे हैं सर, और आज हम लोग जो सुरक्षित बैठे हैं, साफ सुथरे बैठे हैं, ये आप लोगों की हिदायतें और आप लोगों की मेहनत की वजह से हैं। और विशाल जी के लिए तो मैं इतना ही कहूंगा कि बहुत ही प्यारे बेटे हैं, बहुत ही मेहनत करके आज इस मुकाम पे आए हैं सर। सर मैं वो एक्चुअली क्या है कि मैं तो आपका बहुत बड़ा भक्त हूँ, क्योंकि लेजेंडरी मेरे आइडल, मेरे गॉड फादर हैं, मेरे भगवान की तरह मैं शानू दा को मानता हूँ, और अब आप तो उनके उनको सिखा रहे हैं गाना, तो मैं अगर आपकी इजाजत हो सिर्फ मैं विदाउट म्यूजिक दो लाइनें आपके लिए वो गाने की कोशिश करूंगा, क्षमा प्रार्थी हूं अगर कुछ ऊपर नीचे हो जाए। नारा के बेहतर है मर जाना, जाना ओ मेरी जाना, हो तेरे बिन क्या जीना भी है कोई जीना, के बेहतर है मर जाना। ये सर आपकी कोशिश, शानुदा को आप, ये आपकी आने वाली जो फिल्म है जी, हंसना है सुनना है जी, होना है कभी पाना है किस्मत का, तो यही फैसला है, यही गाना ले रहा हूँ सर, जाना है हर लम्हा अनजाना है किस्मत का, तो यही फैसला है, कोई कहे चांदी कोई कहे सोना, इंसान है मिट्टी का खिलौना, कैसे कहे क्या हुआ, अरे कहना भी है एक सजा जन के दादों को जीवन भर सुनना है किस्मत का, तो जवाब जी जवाब सर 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 क्या बात है। अब एक गाना मैं विवेक जी आपके गाना सारे कोरोना वॉरियर को मैं समर्पण करूंगा, काफी मेरा गाना चला था सामने गाया था ये जी, होठों पे बस तू भी साथ में गा, तेरा नाम है तेरे चाहना मेरा काम है, होठों पे बस तेरा नाम है तुझे चाहना मेरा काम है, पागल है हम सुबह शाम, कोरोना वॉरियर
I love you, you love, I love you, Corona virus. मैं इतना कहूंगा कि आप लोगों ने जो मेहनत कर रहे हैं जो की है और ये हिंदुस्तान में नहीं पूरी दुनिया में एक मिसाल है आप लोगों की डॉक्टर साहबों की और जितने भी कोरोना वॉरियर जो हमारे हैं जी मैं उनको सलूट करता हूं और ईश्वर से यही प्रार्थना करता हूं कि जिस हिम्मत से मेहनत से वो कर रहे हैं और जो कईयों ने तो शहादत भी दी है इसमें उनको भी मेरा सलाम है उनके परिवार को मेरा सलाम है नहीं नहीं काफी काफी लोग ऐसे हैं कि जो उनका परिवार उजड़ गए डॉक्टर्स के अलावा वो बाकी लोग भी बहुत हैं आपका कोई पर्सनल कोई बढ़िया सबसे बढ़िया गाना जिसको आप जो बहुत पॉपुलर हुआ हो आप सुनाना चाहेंगे आप खुद अरे सर इतना हमको पता नहीं गाई गाई सर गाइए जब भी कोई लड़की देखो मेरा दिल दीवाना ना बोले ओले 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 ना उतारा ना यार ढूंढूं के ओले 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 मुझको लुभाती है जवानियां मैं के शबाबों की रवानियां माने ना ते ना पागल मस्त बन दादली ले लो ओले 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 मैं विवेक जी एक चीज कहना चाहूंगा आप लोगों को आपके माध्यम से जो लोग ये प्रोग्राम देख रहे हैं उन कोरोना वॉरियर से भी कहना चाहूंगा जो लोग बीमार हैं उनको भी कहना चाहूंगा जो इस बीमारी से बचना चाहते हैं उनके लिए भी कहना चाहूंगा कि संगीत के माध्यम से हम कोरोना से कैसे बच सकते हैं तो मेरा एक गुरु मंत्र है जो हम मैं सभी से कहता हूँ जैसा कि अपने आदरणीय कैलाश विजयवर्गीय साहब जुड़ गए हैं उनको मैं नमन करता हूं और उनको वो दो मिनट के लिए सुनेंगे कैलाश जी अपना वीडियो ऑन करेंगे या थोड़ा वीडियो सर का सबसे पहले आदरणीय सर को चरणस्पर्श प्रणाम करता हूं आदरणीय श्री कैलाश वर्गीय साहब को इनका वीडियो सर नमस्कार सर कैलाश वो शायद अभी अभी म्यूट नहीं हुए हैं ओके आई थिंक आई टॉक टू हिम आप गाना शुरू करिए मैं बात कर लेता हूं फोन से सर आपने गाना गाइए सर प्रणाम करता हूं आदरणीय सर ओह नमस्कार जी सर जी नमस्कार सर चरण स्पर्श करता हूं आदरणीय सर प्रणाम आपको कैलाश जी को दिलीप सेन का नमस्कार सर जी सर आपको म्यूट करना अनम्यूट करना पड़ेगा सर आपको जी जी अब हो गए यस यस आपको सबसे पहले आप बहुत धन्यवाद देते हैं सर आप आने का हमारे एक उस पे आप घूम रहे हैं लेकिन प्रोग्राम थोड़ा डिफरेंट है और आपको शायद पता नहीं है आदरणीय कैलाश विजयवर्गीय साहब खुद बहुत बड़े सिंगर हैं इनका गाना मैंने भैयू जी महाराज के प्रोग्राम में सुना था इंदौर में तो मैं समझ नहीं रहा है कि इतना अच्छा गाते हैं भजन और बाकी सारी चीजें तो अभी दिलीप सिंह जी को गाने दीजिए उसके बाद हम आदरणीय कैलाश जी का गाना भी सुनेंगे जी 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 सौभाग्य सौभाग्य कैलाश जी आपकी नजर में गाना है मेरा गोरिया रे मेरा दिल चुरा के ले जा दिनक दिन दिन किन्ना दिनक दिनक दिन दिन किन्ना गोरिया रे मेरा दिल चुरा के ले जा पाक दिनक दिन दिन किन्ना दिनक दिनक दिन दिन तूने मुझको बेचैन किया हो तूने भी तो मेरा चैन लिया पाक दिनक दिन दिन किन्ना दिनक दिनक दिन दिन किन्ना मैं विवेक जी एक चीज जो बताना चाह रहा हूँ आपको कि संगीत के माध्यम से हम कैसे अपने आप को कोरोना से थोड़ा सेफ रख सकते हैं yes. तो वो जो चीज है और मेरा दावा है ये अगर आदमी दवाइयों के साथ साथ आप लोगों की हिदायत के साथ साथ अगर ये भी करें जब समय मिले Oh
मेरा ये मानना है, ये दावा है कि जो इस पद्धति से अगर ओम का उच्चारण करें या आ का उच्चारण करें, विशाल जी आप भी और विजय जी आप भी सुन रहे हैं, अगर अच्छी आवाज भी करनी हो ना आपको गला, जी जी ओम का बहुत जरूरी है, हाँ तो नहीं, अगर आपको सिंगर भी बनना हो तो मेरा दावा है कि जो इंसान गा नहीं सकता मैं 6 महीने के अंदर उसको सिंगर बना सकता हूँ, बचते वो इस तरीके से अगर प्रैक्टिस करे और बहुत अच्छा गाते हैं। अभी मैं चाहूंगा कि विजय जी हमारे बीच आए हैं, तो विजय जी स्टेज पे तो मैंने आपके प्रोग्राम यूट्यूब पे देखे हैं, मगर आज रूबरू सुनने का पहला मौका मिल रहा है, मैं चाहूंगा कि जरा आपका भी एक गाना हो जाए। नितिन आप तो मनीषी हैं, तपस्वी हैं, नहीं और आप सामने मैं गाऊं, मुझे तो कभी संगीत महाविद्यालय के सामने से भी नहीं निकला मैं, पर शौकीन हूँ, आपको बहुत सुना है मैंने, जी आपका बड़ा फैन हूँ, मैंने आपके बहुत ही कंपोज किए हुए बहुत सारे गाने सुने हैं, और निश्चित रूप से आप हमारे म्यूजिक जगत की एक शान है, मुझे बड़ा गर्व है कि आपके सामने मैं बैठकर सुन रहा हूँ आपको। मुझे तो गाना आता नहीं, मैं श्रोता बहुत अच्छा हूँ। नहीं नहीं सर, नहीं नहीं सर, ये आपका आपका बड़प्पन है सर। कैलाश भैया प्रणाम, रवि त्रिपाठी सर छोटका जी के यहाँ से, क्या गाते हैं आप, हम लोगों ने साथ में कितने प्रोग्राम किए हैं। नहीं सुनिए, अच्छा रवि त्रिपाठी ज्वाइन कर लिए क्या? अच्छा सुनिए, लेट मी फॉर द अमेरिकन फ्रेंड्स, आई वुड डॉक्टर लेविन, लेट मी इंट्रोड्यूस डॉक्टर मिस्टर कैलाश विजयवर्गीय साहब, आई थिंक यू नो हिम बिकॉज ही वाज देयर इन आवर प्रोग्राम, एंड ही इज अ नेशनल जनरल सेक्रेटरी ऑफ आवर द बिगेस्ट पार्टी ऑफ द वर्ल्ड, भारतीय जनता पार्टी, एंड ही इज वन ऑफ द फ्यू नेशनल जनरल सेक्रेटरीज, ही इज अ पर्सन फ्रॉम इंदौर, बेसिकली अ पॉलिटिशियन, but more politician, more a very nice thorough gentleman from his heart, and he has had held several posts in his life, in Indore, in the Madhya Pradesh government, he has been minister in the various Madhya Pradesh government, and he became the mayor also, and as of now he is national general secretary of Bharatiya Janata Party, which is ruling the government of India at the moment, but other than that he is a down to earth person, he was the key person for holding the West Bengal elections, and we would have made the government there, except that 90 seats the BJP lost by only less than 1,000 votes. So we are having question mark on the how the election was held. Dr. Miral Kanti Das from Calcutta is owning, otherwise we were set to make a benchmark BJP government in West Bengal. Doesn't matter, the number of seats have increased tremendously. So today we are listening to his voice. And his charming voice, and this. May I request Manishji to put little more light on his face so that it will become more clear here. Sir, please go ahead. Sir, thank you. आपने बहुत तारीफ कर दी मेरी, मैं सहायक नहीं हूँ और मुझे तो गाना भी नहीं आता, पर मैं श्रोता बहुत अच्छा हूँ और मैं म्यूजिक का बहुत शौकीन हूँ, लवर हूँ मैं, पर आपका आदेश है तो मैं सब डॉक्टर्स और जितने भी हमारे इस क्षेत्र के अंदर काम करने वाले पैरामेडिकल स्टाफ हैं और फ्रंट क्षेत्र में काम करने वाले सभी लोगों को प्रणाम करता हूं और उनके लिए उनको समर्पित 4 लाइन सुना देता हूं। जी जी क्या बात है सर। हमें जो तुम्हारा सहारा न मिलता, भंवर में ही रहते किनारा न मिलता, हमें जो तुम्हारा सहारा न मिलता, भंवर में ही रहते किनारा न मिलता, किनारे पे भी तो लहरियां डुबोती, अगर तुम न होते, अगर तुम न होते, हमें और जीने की
जागत न होती, अगर तुम न होते, अगर तुम न होते। सभी हमारे डॉक्टर्स और जितने भी पैरामेडिकल स्टाफ है सबको समर्पित ये दो लाइन है, और मैं आप सबकी सेवा की, आप लोगों के डेडिकेशन की, और निश्चित रूप से बहुत सारे हमारे डॉक्टर्स पैरामेडिकल स्टाफ के लोगों का जीवन लीला भी समाप्त हुई, उनको श्रद्धांजलि भी देता हूं, और जो लोग काम कर रहे हैं उन्हें अपनी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं और बधाई देता हूं। ईश्वर उनको स्वस्थ रखे, लंबी आयु दे। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर। एक अंतरा और सर बहुत बढ़िया गाया आपने। बहुत लगता है कि किशोर कुमार का गाना है, मेरे ख्याल से इतना अच्छा गाना तो विदाउट एनी म्यूजिक है। विशाल, डू यू एग्री? दीपी, दिलीप सेन साहब, यस यस। देखिए सर, एक और दिलीप जी जैसे महान संगीतक यहाँ बैठे हुए, आप ज्यादा तारीफ मत करिए, नहीं तो आपके बारे में वो अच्छा विचार नहीं रखेंगे। मैंने तो इसी अपने मैंने बोला ना, मैं गाता नहीं हूँ, श्रोता बहुत अच्छा हूँ, पर आपका आग्रह था कि सब लोगों को मैं दो लाइन सुनाऊं, मैंने सुना दी। मुझे पता नहीं कि आदरणीय मोदी जी को आपकी आवाज कभी सुनने को मौका मिला कि नहीं मिला, अदरवाइज तो वो कैबिनेट में ही आपको कहीं ना कहीं गाना गवाएंगे, क्योंकि वो भी बड़े शौकीन इंसान है, इसमें कोई शक नहीं। आदरणीय नरेंद्र मोदी जी काफी शौक रखते हैं हर तरह के क्षेत्र में। आप एक और सही एक और गाना सुनाइए सर कोई। अरे बाप रे, मेरे को तो याद नहीं आ रहा। तो आप एक काम, एक गाना और ले लेते हैं, उसके बाद आप सोच लीजिएगा, उसके बाद कंटिन्यू कर लेंगे सर आपका। मैं सर को एक गाना डेडिकेट कर देता हूँ अगर इजाजत हो तो। विशाल तुझे ये गाना याद है? विजय जी, ये जब शानू जब नया नया था ना जी, तो वो क्या है कि मैं उस वक्त हम तीन म्यूजिक डायरेक्टर थे, नदीम सरवन, दिलीप सेन, समीर सेन और आनंद मिलिंद। तो ये जब मेरा उसने गाना गाया था, अब दिल बन यार तुझसे होके जुदा, एक पल भी ना हम जी पाएंगे, चाहे तुझे चाहे सांसों में बस जाए। सर, मैं आपका आदरणीय श्री कैलाश विजयवर्गीय साहब और सभी से इजाजत चाहूंगा, और ये दिलीप सेन साहब का सर एक गाना है जिसके बारे में मैंने बताया था, जिस गाने के 57 अंतरे रिकॉर्ड हुए और कुमार शानू जी ने गाए, और अगर आपकी इजाजत हो तो मैं इसका एक स्थाई अंतरा आपको सुनाने की कोशिश करूंगा सर। यस, हंसना है कभी रोना है, सॉरी सर डिस्टर्ब हो रहा था। हंसना है कभी रोना है, नहीं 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 आवाज आ रही। हंसना है कभी रोना है, खोना है कभी पाना है, किस्मत का तो यही फसाना है, का तो यही
फसाना है समझा है यही जाना है हर लम्हा अनजाना है किस्मत का तो यही फसाना है किस्मत का तो यही फसाना है Thank you so much. Ye gana I have to give it one more introduction. Dr. Fayaz Shawl, daughter, will be singing from America. Oh. He has just given it. So it will be a pleasure for that. So, abhi next me Adani Kailash ji gaenge ya abhi aap hi gaenge? Kailash ji, aapko gana dusra yaad hai. Main aapko ek baar puchna chah raha tha sir aapse. Aap thoda der rukenge to acha lagega because abhi hamare Apollo ke to doctors bhi gaenge aur abhi inka abhi shuruaati hai ek aadhe ghante mein. बहुत अच्छे अच्छे गाने आने वाले सर तो आप सुनते भी रहे उसके बाद ये गाना आपका शुरू हो सर मैं डॉक्टर साहब मुझे एक तो शायद मुझे जाना पड़ेगा इसलिए मैं क्षमा कितनी देर का समय सर आपके पास मैं तो अभी ज्यादा चाह रहा था आपसे अगर आप अनुमति देंगे तो फिर एक अंतरा सुना के जाइए सर फिर क्योंकि बहुत बढ़िया आवाज है आपकी इसमें कोई शक नहीं मैं दिल से बोलता हूँ कभी झूठ बोलता नहीं जो दिमाग में आता है सुरेश जी का गाना सुनाया था आपने उस बार कलकत्ता हम जो हम और सुरेश जी आए थे जब बहुत बढ़िया गाना वो भी था कौन सा था सुरेश वाडकर जी वाला गाना सुनाया था ना आप सुरेश वाडकर जी का भी गाना बहुत बढ़िया आप गाते हैं हम लोग आज सावन में फिर वो झड़ी है ना भैया हम लोग नहीं लेकिन लेकिन ठीक है जो आपका मन अभी इस समय जो मूड आ रहा हो बहुत बहुत बढ़िया गाते हैं थैंक यू सर अच्छा ये रवि त्रिपाठी जी बोल रहे हैं क्या जी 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 अच्छा रवि भैया हैं अच्छा अच्छा सॉरी आपको इंट्रोड्यूस नहीं कर पाया ही इज वन ऑफ द बॉलीवुड सिंगर और बाद में ज्वाइन करे हैं तो ही विल बी और हमने और कैलाश भैया ने कई मंचों पे साथ में बहुत गाया है इंदौर भोपाल चलिए दो लाइन सुना देता हूं चलिए हमारे दोस्त डॉक्टर कुंडू भी जुड़ गए जिन जिन के नाम मैं नहीं ले पा रहा हूँ तो आई एम सॉरी फॉर दैट बट लॉट ऑफ फ्रेंड्स आर हियर ठीक है सर आपका मैं वेट कर रहा हूँ सर आपका मैं आपको स्पॉटलाइट वीडियो कर रहा हूँ आपको दो लाइन सुना देता हूँ डॉक्टर विवेक ठीक है सर ज़ुल्फ़े जैसे कांधों पे बादल झुके हुए आके जैसे मैं प्याले भरे हुए मस्ती गई जिसमें प्यार की तुम वो शराब हो चौधरी का चांद हो तब हो जो भी हो तुम खुदा की कसम लाजवाब हो चौधरी का चांद हो थैंक यू डॉक्टर आपकी सर आवाज में जादू है सर दिलीप जी बताइए आपका क्या रिएक्शन है दिलीप जी अच्छा विजय जी बम्बई आना होता है हाँ कभी कभी हाँ तो एक काम कीजिएगा हम लोग बम्बई एक बार मिलते हैं आपका एक छोटा सा स्टूडियो है मेरा यहाँ आपका उसमें मैं चाहूंगा कि एक मेरी कंपोजिशन आप गा के जाएं आपकी बार जब भी आए श्योर सर दिलीप जी जब ये आएंगे तो मुझे मत भूलिएगा मैं भी साथ आऊंगा मुझे आपको पहले बताया जाएगा आदरणीय सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद आप गाना ना गाएं 10 मिनट और रुक जाए तो रुक सकते हैं 10 मिनट एक तो गाना सुन के जाए डॉक्टर साहब मुझे कहीं जाना है मैं क्षमा चाहता हूं अच्छा आभार धन्यवाद सर आपका और बस स्वस्थ रहें सर आप हेल्दी रहें बस यही दुआ है सर प्रणाम करता हूँ आपको
मेरी भी सबको यही, मैं फोन से बात करूंगा सर। अभी अभी हमारे एक डॉक्टर सुब्रमण्यम भी गाना गाएंगे, अभी हमारे अपोलो में है, यूरोलॉजिस्ट, विल बी जॉइनिंग वेरी सून, एंड देन वी विल हैव अ डॉक्टर फ्रॉम अमेरिका आल्सो, ओके, डॉक्टर ऑफ डॉक्टर फयाज शॉल विल सिंग अ सॉन्ग। रवि त्रिपाठी जी को, बड़े भैया को लीजिए ना, दिख नहीं रहे, दिख नहीं रहे एक्चुअली। रवि त्रिपाठी जी किधर हैं? ये आ गए, मैं इनको स्पॉटलाइट वीडियो कर रहा हूँ इनका। बड़े भाई प्रणाम प्रणाम भैया, हो जाए दो लाइन कुछ आपकी। एक चीज हमको, बिफोर आई आई हैव नॉट इंट्रोड्यूस यू मच, कैन यू इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, अपना अपना क्यों इंट्रोड्यूस कर सकते हैं आप जरा? कौन कौन सी फिल्मों में गाने गाए हैं आपने जो बहुत पॉपुलर हुए हों? मैं तुच्छ संगीत का विद्यार्थी हूँ, छोटा सा, और संगीत साधना में हूँ। बाकी चांदी चौक चाइना एक फिल्म थी, मैं सुरेश वाडकर जी का स्टूडेंट भी हूँ, उनके घर में ही रहा 10-12 साल। जी जी। और बहुत सारे एल्बम्स, टीवी सीरियल्स, फिल्मों में गाने का मौका मिला, अभी संगीत भी दे रहा हूँ, बस वो सब तो ठीक है। लेकिन मैं आप सब जो कोरोना वॉरियर्स हैं उनको मेरा बहुत बहुत प्रणाम, आप सब इतना अच्छा काम कर रहे हैं, तो मैं आप सबका बहुत बड़ा फैन हूँ, ये सबसे बड़ा परिचय मेरा है। बाकी सब चीजें तो ठीक है, आप जब गूगल कर लेंगे तो उसे बहुत कुछ मिल जाएगा। बड़ी बात है भैया। मैं कुछ सुनाऊं दो लाइन की, कोई और सुना रहा है? नहीं नहीं, आप ही सुनाइए ना, आप ही सुना रहे हैं। ठीक है। के घूट पी तो नशे
था। तेरे अभी भरा कंपोजर एंड म्यूजिक डायरेक्टर ऑल्सो ही कॉम्पिटेड ऑन द टेलीविजन म्यूजिक रियलिटी शो इंडियन आइडल इन 2006. Tripathi was the only Indian artist to have been invited to perform and represent India at the closing ceremony of Asian Games 2010 in China. So this is what it is. He participated in the second season of Indian Music Reality Show. He has received a lot of awards. And let us see how many awards he has got received. So kafi bahut acche insaan bhi hain. Mere ek baar kehne pe aa gaye hain. Inke... He has been a close-up performer for host in Doordarshan 2008. He has been a Red Affair music director 2016, 2017 Red Signal, Lajwanti Online. Awards mein he received Uttar Pradesh Ratan Award by Shivpal Singh Yadav for his contribution to music industry. And he was also awarded with the Overseas Indian Community at the Hague, Holland. Hague mein kai baar ja chuka, Holland mein hum log wife father kaam karte the. So he is a celebrity singer, Bollywood. और इनकी आवाज को जादू तो देख ही लिया, मोहम्मद रफी की आवाज पूरी आपने निकाल दी, जो कि हम लोग सोचते हैं और सुनते रहे उनको. थैंक यू सर मच. आई वुड लाइक टू यू स्टे बैक प्लीज. अभी दो तीन सिंगर्स और हैं, वो एक आखिर में एक और गाना आपको सुनेंगे. विशाल जी, व्हाट इज द नेक्स्ट? आई थिंक डॉक्टर शॉल वांटेड हिज डॉटर टू सिंग. डॉक्टर शॉल, इज शी रेडी? एंड देन वी विल हैव खुशबू यादव, who is actually a media person but very good singer. Vishal ji ne unka gana suna hua hai, wo bhi ek antra apna sunayenge. So let us start with Dr. Shawl. Is she ready? Or let us have in about five minutes. Okay, then Khushbu Yadav, welcome. And my cousin sister Poonam has joined from Bangalore, and maybe Shankar will sing a song. So Khushbu, can you start? Are you starting now, Khushbu? Ji, aapko meri awaaz sunai de rahi hai? Ji, abhi bhi sunai de rahi hai. Main aapko bas स्पॉटलाइट वीडियो करता हूँ, अपने बारे में जब बता दे मुझे जरा. अच्छा विवेक जी, मैं इजाजत चाहूंगा आपसे, मुझे कहीं जाना है. अरे दिलीप जी, थोड़ी सी देर का समय और रह गया, आप रहेंगे तो हम लोग इंस्पिरेशन बना रहेगा. मैं तो जैसे एक सीनियर कार्डियोलॉजिस्ट खड़ा रहता है तो जूनियर डॉक्टर्स को आराम मिलता है, वैसे आप थोड़ी देर और रुके आप इसमें प्लीज. ठीक है खुशबू जी, स्टार्ट प्लीज. यू कैन बिगिन. हेलो, आवाज अभी क्लियर आ रही है? यस यस. मैं कैरियोके प्ले करूंगी, थोड़ा माइक पीछे कर लीजिए थोड़ा सा मेरे ख्याल से. ओके, जरा सा उसको पीछे करना. नहीं माइक माइक अपना माइक वाला माइक. हे विवेक. यस. आई हैव अ स्पेशल रिक्वेस्ट. ओके. माय डॉटर विल बी रेडी आफ्टर हर सॉन्ग. When she's done, then you can introduce Dada Shawl after her song. Okay. You mean after this song, she will be singing, no? Is that okay? I will introduce her. Okay. Okay. Khushbu ji, shuru kariye. Thank you.
लेकिन आवाज बहुत अच्छी है उनकी, आपको मेरी आवाज सुनाई दे रही है? आप सुनाई दे रही है आवाज, एक्चुअली बीच में डिस्टर्बेंस काफी आ गया था, तो आपको गाना बहुत अच्छा लगा एंड थैंक यू वेरी मच। अब डॉक्टर आई थिंक विल हैव, आप अभी जुड़े रहिएगा, अभी आप साथ में, आई थिंक विशाल जी डिस्टर्बेंस कहां से आया था ये? ये पता नहीं डिस्ट्रॉय, मुझे मालूम नहीं है सर कैसे क्या है। मैं तो ऑलरेडी म्यूट हूं, किसी और का शायद, किसी और का ऑन था शायद। यस यस, किसी और का ऑन था, हम प्रैक्टिस कोई कर रहा था इंग्लिश सॉन्ग की। यस यस, इंग्लिश सॉन्ग शायद वो अमेरिका से। यस यस, हां हां, अब उनका लेने गाना ये आप पे, विशाल जी आप गाएंगे जैसा आप आदेश करें, मैं तो जैसा आदेश करेंगे सर आप, मैं ले लूं दो लाइनें। आप आर यू रेडी नाउ और वी विल डू आफ्टर लेटर? यस यस यस, ओके वी कैन स्टार्ट स्टार्ट। ओके, हे बेला, वी हैव वॉशिंगटन नाउ सिंगिंग अ सॉन्ग फॉर अस। Get ready. Did they hear that? No. Okay, hey, Vivek. Yes, yes. Vivek, I'd like to introduce my daughter, Bella Shawl. Okay. She's going to sing, what are you going to sing? Lay Me Down. Lay Me Down. She's going to sing with the piano. Can you see her? Yeah, the name, no, we don't see her. Well, her name, I have not put the name, it's still my name, is Bella Shawl. Yeah, but we don't see her because your camera is on your seat and the seat is vacant. Oh, you know what? Okay, just a minute. There's somebody, she is with her different. Okay, we got it. Let me introduce her. She's a 17-year-old daughter of Dr. Fayaz Shawl. And let us listen to her now. Okay, please go ahead. Can you see her now? Yes. Okay. Yeah. So Raviji, we have an international flavor now. I believe that one day I will be where I was, right there, right next to you. It's hard, the days just seem so dark. The moon, the stars are nothing without you. Your touch, your skin, where do I begin? No words can explain the way I'm missing you. Tonight is this hole that I'm inside. These tears, they tell their own story. You told me not to cry. But the feeling's overwhelming. It's not so strong. Take care.
here. And I don't want to be here if I can't be with you tonight. Idhar. Very nice. What a wonderful singing. Fabulous. Thank you. These are the best singers who are best singers like Ravi Tripathi has said fabulous singing. Yes. What a range. You have such a great voice range. I mean, yes. Dr. Mukul Verma also wants to comment something. I mean, this is a fabulous. Yeah, that's true. Very nice. Congratulations, Dr. Shawl, for her. Yes. She's just 7. She's my life, you know. Long way to go. Very nice. Well, thank you very much for giving an opportunity to be the part of this very important evening. Thank you. It's very beautiful. Thank you. Yeah. Very enjoyable. Okay, we continue our evening. We have another half an hour to 40 minutes. We'll continue a little later than what. Ravi ji, aap gaenge ya Vishal ji, aap ek gana sunayenge? जैसा आदेश वैसा हमको कोई मेरा छोटा प्यारा भाई अरे नहीं भाई लीला सिंगर अरे नहीं आप भी हैं भैया दिलीप सर कहाँ चले गए हैं क्या दिलीप सर चले गए हैं क्या नहीं अभी है सर है और ये गाना डेडिकेट कर रहा हूँ मैं ऑल जितने भी हमारे डॉक्टर्स हैं दुनिया में कहीं भी हैं उनके लिए गाना मैं डेडिकेट कर रहा हूं मुझे भी गाना है और क्षमा प्रार्थी हूं कि अगर आई विल जस्ट ट्राई टू या लेट मी सी ऊपर नीचे हो जाए तो क्षमा प्रार्थी हूं सभी से बड़े भैया दिलीप साहब और कोशिश मुझे भी गाना है आपको आप कौन बोल रहे हैं जब कोई बात बिगड़ जाए जब कोई मुश्किल पड़ जाए तुम देना साथ मेरा वो हम नवा जब कोई बात बिगड़ जाए जब कोई मुश्किल पड़ जाए तुम देना साथ मेरा ओ हम नवा न कोई है न कोई था जिंदगी में तुम्हारे सिवा तुम देना साथ मेरा ओ हम नवा तुम देना साथ मेरा ओ हम नवा Thank you.
हो चांदनी जब तक रात देता है हर कोई साथ तुम मगर अंधेरों में ना छोड़ना मेरा हो चांदनी जब तक रात देता है हर कोई साथ तुम मगर अंधेरों में ना छोड़ना मेरा जब कोई बात बिगड़ जाए जब कोई मुश्किल पड़ जाए तुम देना साथ मेरा कोई है न कोई था जिंदगी में तुम्हारे सिवा तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा बाबा वफादारी की वो रस्में निभाएंगे हम तुम कसमें एक भी सांस जिंदगी की जब तक हो अपने बस में वफादारी की वो रस्में निभाएंगे हम तुम कसमें एक भी सांस जिंदगी की जब तक हो अपने बस में जब कोई बात बिगड़ जाए जब कोई मुश्किल पड़ जाए तुम देना साथ मेरा ओ हम नवा कोई है न कोई था जिंदगी में तुम्हारे सिवा तुम देना साथ मेरा ओ हम नवा थैंक यू सो मच बहुत बहुत धन्यवाद आभार कुछ बहुत बढ़िया चमक दिलीप जी की आवाज सुनाई देती रहे बीच बीच में बोलते रहिए दिलीप जी आप किसके लिए मुझे नहीं मालूम अगर भाभी जी देख रही है तो जाने वो पता करें गाना मोहम्मद रफी की बेस्ट आवाज है वो अरे मुझे गाना है मुझे गाना है अच्छा इनका ले लीजिए पहले इनका ले लीजिए मैडम को ले लीजिए आप एक बार मैं वेट करता हूँ उसके बाद मैं आरती ठक्कर बोल रही हूँ ले लीजिए आरती जी का ले लीजिए आप आरती ठक्कर जी अच्छा ठीक है आप क्विकली गा दीजिए जरा आइए सॉरी आपको पहले इंट्रोड्यूस नहीं किया मैंने कौन सा गाना गाएंगे आप मैं आरती ठक्कर बोल रही हूँ हाँ गीता दत्त का जाने क्या बात जाने क्या क्या कहा जाने क्या बात कही वाह वाह चलिए शुरू करिए जाने क्या तूने कही जाने क्या मैंने सुनी बात कुछ बनी गई जाने क्या तूने कही जाने क्या मैंने सुनी बात कुछ बनी गई सनसना हंसी हुई खनखना हटसी हुई सनसना हटसी हुई खनखना हटसी हुई
जाग उठे ख्वाब कही बात कुछ बन ही गई, जाने क्या तूने कही, जाने क्या मैंने सुनी, बात कुछ बन ही गई। नैन झुक झुक के उठे, पाँव रुक रुक के उठे, नैन झुक झुक के उठे, पाँव रुक रुक के उठे, आ गई चाल नहीं, बात कुछ बन ही गई। जाने क्या तूने कही, जाने क्या मैंने सुनी, बात कुछ बन ही गई। जाने क्या जुल्फ साने से उड़ी, एक खुशबू सी उठी, जुल्फ साने से उड़ी, एक खुशबू सी उठी, खुल गए राज कहीं, बात कुछ बन ही गई। जाने क्या तूने कही, जाने क्या मैंने सुनी, बात कुछ बन ही गई। जाने क्या बहुत अच्छा विवेक जी, मैं थैंक यू थैंक यू बाबा, बहुत बढ़िया। ओके आइए सर, आइए आप, अब रवि त्रिपाठी जी प्लीज। सर मैं इजाजत चाहूंगा आपसे प्लीज विवेक जी। अच्छा अच्छा, आपका बहुत बहुत आभार, मैं आपको, आप आए हमारे प्रोग्राम में। दिलीप जी नमस्ते, दिलीप जी नमस्ते, नमस्ते बेटा नमस्ते। अरे मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मैंने कहा दो मिनट रुक जाइए फिर बस ये मेरा हो जाएगा उसके बाद। गाना सुन लीजिए सर, क्या दिक्कत आपको है सर? हम तो राकेश के साथ स्टूडियो में कितनी बार मिलते हैं आपके साथ। नहीं नहीं, आप तो स्टार हो मेरे मेरे सर, सर आशीर्वाद आपका। अरे बहुत बढ़िया काम करते हो बेटा, आप लोगों को देख के हम गदगद हो जाते हैं। थैंक यू सर, आप लोग हो तो हमारा कल का भविष्य हो, आप हो विशाल जी हो, कितना सीखने को मिलता है आपको सर देख के। नहीं नहीं, आप लोगों की वजह से हमारा भविष्य टिका हुआ भाई। और हम लोग एक सर बात बोलते हैं, आपको देख के संगीत तो सीखते ही हैं, लेकिन जो जो जिंदा दिली आपसे सीखने को मिलती है, मतलब यहाँ हो स्टूडियो, कभी मैंने आपको देखा नहीं कि आप बहुत गंभीर बैठे हो, हमेशा हंसते खिलखिलाते हंसाते लोगों को और खाते और खिलाते लोगों को, तो थैंक यू सर। दिलीप जी आप अनु मलिक साहब हमारे बड़े पर्सनल दोस्त है, आज वो इंडियन आइडल की शूटिंग में बिजी है, नहीं तो वो भी आते, वो हमारे अगले प्रोग्राम में आएंगे। अगले प्रोग्राम में जरूर मिलूंगा मैं, अभी सर को सुन के मैं जरा थोड़ा इजाजत चाहूंगा। धन्यवाद आपका। और ये मैं रेगुलर नहीं गाता था, लेकिन विशाल भाई ने और डॉक्टर साहब ने कहा कि भाई ये गाना सुनना है, तो मैंने कहा चलिए सर, आप तो हमारे हीरो हैं, तो आपके लिए तो जो बोलेंगे वो। नहीं बहुत बढ़िया गा रहे हैं आप, बहुत अच्छा है, वेरी गुड। इनके गाने के बाद अब मेरा फोन नंबर ले लीजिए। तुझे हमने मोहब्बत का खुदा जाना, बड़ी भूल हुई, अरे हमने ये क्या समझा, ये क्या म्यूट हो गया सर, अनम्यूट कर लिए सर। रवि जी एक आपका म्यूट हो गया गलती से, आप अनम्यूट करिए प्लीज। ओके ओके ठीक ठीक ठीक, सॉरी। तुझे हमने मोहब्बत का खुदा जाना, बड़ी भूल
विशाल से एक मेरी रिक्वेस्ट है, आप दोनों मेरे से कल, तो मैं बैकग्राउंड कर रहा हूँ जी जी, मेरे को मिलिएगा, मैं एक बहुत अच्छी जगह आप दोनों को भेजूंगा जी, और वहाँ ऐसा है कि मेरी दुआएं तो रहेगी वहीं आपके साथ में। आभार सर, आभार। और मुझे उम्मीद है कि जो आपकी शिकायत है ना हम लोगों से आपस में कि आप लोग गवाते नहीं, तो अब इतना गवाएंगे आपको आप खुद थक जाओगे कि यार अब बहुत हो गए दिलीप सिंह जी। तो मंडे को आप जरूर दोनों मुझसे मिलिएगा सर, सर सर, मैं आपको एक जगह भेजूंगा, वहां पे मैं भी एज ए म्यूजिक में काम कर रहा हूँ जी जी जी। आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा वहां मिलके। और सर मैं आपसे विवेक जी इजाजत चाहूंगा। दिलीप जी मुझे भी आना है क्या? सर आप तो हमारे जान हो, और आप लोग जितने भी हो सब हमारे सम्मान हो, और आइंदा के लिए मैं आपको ये जब मुझे भी आना है। अच्छा दिलीप जी मैं आपको एक चीज बताना चाह रहा था कि मैं कार्डियोलॉजिस्ट हूँ दिल्ली अपोलो हॉस्पिटल में। आप दिख नहीं रहे, आप दिख नहीं रहे मुझे। अच्छा आप डॉक्टर साहब फ्रेम में आइए, आप फ्रेम में नहीं हो। हाँ अभी आ गए। मैं कार्डियोलॉजिस्ट हूँ दिल्ली अपोलो हॉस्पिटल में। बॉम्बे में हमारे बहुत मित्र हैं, चाहे पॉलिटिशियंस हो, देवेंद्र फडणवीस साहब को भी आना था इस प्रोग्राम में, लेकिन वो आज नहीं आ पाए। हमारे बड़े दोस्त हैं वहाँ पे, गोविंदा जी हमारे दोस्त हैं, सुभाष घाई साहब पर्सनल दोस्त हैं, सोनी कपूर साहब, हम आपके भक्त हैं। नहीं, गोविंदा जी साहब, अब अनु मलिक साहब अगर हफ्ते में 4 फोन ना कर ले मुझे, और कई बार दिन में 3 बार, तो उनको लगता है कि मन नहीं भरता। वो कहते हैं डॉक्टर साहब आपसे प्रेम हो गया है। हमारे आइडल में जस्ट थे आपसे नई दोस्ती हुई हमारी, और रवि जी से भी नई दोस्ती हुई मेरी आज। तो आई एम वेरी हैप्पी टू बी ब्लेस्ड विद यू ऑल। मुझे संगीत का मजा आता है सुनने में, और मोहम्मद रफी का बड़ा स्पेशल गाना है, और बहुत मुश्किल गाना है। विशाल जी ने तो हाथ खड़े कर दिए थे कि मैं नहीं गाऊंगा, रवि जी ने गा दिया। सर मेरे 1800 गाने हैं, ये बच्चे लोगों को कभी मैं बोलूंगा गाने के लिए। जी जी जी, आपके आशीर्वाद से काफी काम किया हम लोगों ने, जल्दी में थोड़ा था इसलिए आज माफ चाहता हूँ। नेक्स्ट टाइम आप जब भी कहेंगे तो बहुत तैयारी के साथ मिलेंगे। अभी हम लोग आधा घंटा भी और करेंगे प्रोग्राम। कितना टाइम हो गया इस समय? अभी 9 बज गया, हो गया 9:30 तक प्रोग्राम हो रहे हैं। 3-4 गाने और सुनेंगे हम लोग, थैंक यू सर, उसके बाद वाइंड अप करेंगे। थैंक यू सर सर, धन्यवाद। थैंक यू सो मच, नमस्ते। ओके सबको नमस्ते, मेरा सबको नमस्ते। प्रणाम प्रणाम सर, प्रणाम, नमस्कार, जीते रहो। चलिए विशाल जी आप आ जाइए फिर। आप चलिए, एक रफी साहब के गाने की बात हुई है तो मैं कोशिश करूंगा रफी साहब को गाने की। मैं स्वागत है मेरे भाई, स्वागत है। लाइक तो नहीं होंगे बहुत अच्छे से। एक मिनट विशाल जी, आपको डिस्टर्ब कर रहा हूं। यस डॉक्टर बुकुल वर्मा बड़ा गाना गाते, गाएंगे सर गाना आप थोड़ी देर बाद? हाँ डॉक्टर वर्मा गाना ले लेता हूं। अच्छा नहीं सुन, अच्छा सुनने वाले हैं। ठीक ओके विशाल जी शुरू करिए आप। चले थे साथ मिलके, चलेंगे साथ मिलके, चले थे साथ मिलके, चलेंगे साथ मिलकर। तुम्हें रुकना पड़ेगा मेरी आवाज सुनकर, चले थे साथ मिलके, चले Thank you.
मदहोश कर दो भड़क उठे हैं शोले इन्हें खामोश कर दो हमारा होश ले लो हमें बेहोश कर दो चले थे साथ मिलके चलेंगे साथ मिलकर तुम्हें रुकना पड़ेगा मेरी आवाज सुनकर चले थे साथ मिलके थैंक यू बहुत बढ़िया मैं आपको एक चीज बताना चाहता रवि जी जी तो बातें बताना चाह रहा था जी सर कि आज हमारे यहाँ अनविति हमारे यहाँ सिस्टर हमारी उनकी बहू है उनका बर्थडे है और एक स्वाति जी का भाई चांस बर्थडे है अरे वाह तो बर्थडे गाना आप गाना भाई रवि जी और फिर कोई गाना गा दीजिएगा जो भी आप सोचा था गा पाए बिल्कुल बाद इसके बाद कोई भी गाना गाइए उसके बाद एक गाना वो रखेंगे हम लोग अब शुड वी गो टू रवि त्रिपाठी जी आप कौन सा गाना गाने जा रहे हैं आप जी Hey Vivek, I just want to thank you so much. I have to go to the hospital, and it was a great program. I'll make it one of the first programs in interventional cardiology with singers, the best singers. Thank you so much. It was a great evening in India, and great morning from United States. And Vishal, I will be thinking about you and dancing with your music. Yes, sir. So, बहुत बहुत आभार सर धन्यवाद सर थैंक यू सो मच सर थैंक यू सो मच सर But we have two special friends, Jack Lewin, and of course, Greg Stone is also a very important friend, and Martin Leon. Thank you. I tell you that Jack Lewin has been a president of ACC, American College of Cardiology, largest cardiology body, and also the CEO of Cardiological Research Foundation. He's based in New York, and he will show the New York from his top floor. He's living on 53rd floor, I suppose, and he will show New York after some time. And Fayaz Shawl is a personal friend for a long time. And we do a lot of things for the first time. If you recall, Fayaz, that we, and also Jack, you were there. We did an Amsterdam meeting where we had a full charter plane from India, Air India, Boeing 777 at that time. And Fayaz was also, Jack was there from ACC. At that time, he was president of ACC, I recall, 2010. Okay, thank you very much. If you can stay for another 15 minutes, you love it. If you have to go to hospital, I know it's a working day for you. thank you. Are you leaving? Okay. And Jack, thank you, sir. Thank you so much. Thanks a lot, sir. Thank you. Thank you so much. Thank you so much, sir. Thanks, guys. Thank you so much. Yes. Lovely. Thank you. So. Thank you. Thank you for letting me sing. मैं भी जी आप थोड़ा सा म्यूट कर लीजिए अपने को यस ओके प्लीज गो अहेड अभी कौन सा गाना सुनाने जा रहे हैं आपको मैं बिल्कुल अच्छा मैंने शुरुआत की थी शाम का माहौल था तो एक हमारे अपने जो राग यमन होती है मतलब मैं जैसे चूंकि संगीत की बात है तो उसमें ही सारे गाने थे जो एहसान तेरा और अभी न जाओ छोड़ के और वो जब याद आए तो अभी मैं उसी में एक बहुत अच्छा सा गीत है रफी साहब को पसंद है आप रफी साहब गाने पसंद है आपको तो एहसान तेरा होगा मुझ पर वो सुना रहा हूँ मैं आपको बहुत ही खूबसूरत भैया और विवेक भाई लखनऊ एंथम जो अभी लखनऊ में चल रहा है कैलाश खेर का गाना हमारा लखनऊ उसका संगीत भी मैंने दिया है वो जो मैं लखनऊ के रहने वाला हूँ जी मैं भी लखनऊ बॉर्न एंड ब्रॉट अप बेसिकली मैं प्रतापगढ़ और लखनऊ में आम्रपाली बिहार में घर है हमारा पढ़ा लिखा वहीं हूँ यूनिवर्सिटी से पढ़ाई की हमने तो वो देखा मैंने इसलिए मैंने कहा जी लखनऊ यूनिवर्सिटी ओके वेरी नाइस तुम्हारे दिल में हम तो वहीं पैदा हुए कॉलवन तालुकेदार कॉलेज आप लखनऊ यूनिवर्सिटी में अपोजिट थे और मैंने भी फर्स्ट सॉन्ग कथई सी तेरी आंखें आदरणीय श्री मुकेश परमार जी बाऊजी हमारे गुरुजी तो भैया के स्टूडियो में रवि भैया के यहाँ स्टूडियो में रिकॉर्ड किया था हमने याद है मुंबई मेरा छोटा स्टूडियो भी है तो मेरा भाई आया था उसमें आई रिमेम्बर लव यू भैया ये बहुत प्यारा सा राग भी है जिसमें एक लाइन लिखी अरमन रे तू काहे अंधेर रे मोहनी
बात है भैया, ये तो हम लोग मोहम्मद रफी गाने गाना आसान नहीं है, जो खास करके जो स्लो मोशन वाले गाने। थैंक यू सर, थैंक यू। समित, यू वुड लाइक टू कमेंट समथिंग? समित रफी साहब बहुत बढ़िया, लेजेंडरी। आप नेक्स्ट में अब एक दो अनविति आ गई क्या? राखी पूछो जरा उनसे, तो वो अभी या आप एक गाना गा दीजिए आप विशाल जी। चलिए किशोर कुमार को गाना बढ़िया से गा दीजिए, वो आपका था ना वो दिल के पास रहती वाला, वो गा दीजिए, उसके बाद फिर वाला गाना गा दीजिए, क्या नाम है, दिल के पास, बर्थडे सॉन्ग, दिल के पास। ये विशाल जी भी अच्छा गाते हैं। अच्छा रवि जी, मजाक की बात कर रहा हूँ, विशाल जी को गाना आता है क्या? नहीं, विशाल बहुत बहुत प्यारा गाता है, और विशाल की सबसे बात है, विशाल बहुत अच्छा इंसान है। मेरा देखिए, मैं सुरेश वाड़कर जी के घर, मेरे गुरुजी हैं, मैं घर में उनके 10 साल रहा, रहना खाना पीना सब वहाँ पे, और वहाँ मैं जब रहता था तो लता जी आती थी, आशा जी आती थी, सोनू भाई सब, विशाल जानते हो आप, सब लोग आते थे। जी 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 भाई, सबसे जो मैंने सीखा पहले कि कलाकारी तो ठीक है, लेकिन अगर हम एज अ पर्सन इंसान के तौर पर सबसे अच्छे रहे तो वो बहुत अच्छी बात है, और विशाल वो मैं हमेशा देखता हूँ कि आप बहुत। भैया आप जानते हैं कि भैया मैं देखिए कलाकारी की तो रही बात ऐसी कि मुझे वो मैं आपके सामने कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि बहुत प्यारा गाते हैं आप, मैं बिल्कुल ही नहीं इस मामले में, बिल्कुल मैं जीरो हूँ, और ये मेरा सौभाग्य है कि आप लोग इस लायक समझते हैं, और बाकी का आप सबकी ब्लेसिंग आशीर्वाद बना रहे, और बस यही मेरी दुआ, एक छोटा सा कोशिश मेरे गुरुजन आदरणीय श्री कुमार। अच्छा, एक एक हमारे वाइफ की तरफ से भी एक वो है, आप चंचल चंचल सा बदन चंचल चितवन, ये गाना गा पाएंगे आप क्या? बिल्कुल, इस गाने के बाद, इस गाने के बाद रवि भैया। हाँ, ये भी राग यमन का ही है, बिल्कुल सही पहचाना उन्होंने, वो उसी राग में है वो अभी। रवि जी जी
हमारी वाइफ को थोड़ा नॉलेज ज्यादा है मुझसे इस बारे में. बिल्कुल, वो समझ में आया मुझे, फरमाइश. चलो कोशिश करो. चलो विशाल जी शुरू करिए, विशाल जी शुरू करिए. यस यस. तुमसे प्यार हमें है कितना जाने जाना, तुमसे मिलकर तुमको है बताना. धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल को चुराना. तुमसे प्यार हमें है कितना जाने जाना, तुमसे मिलकर तुमको है बताना. जब से तुझे देखा दिल को कहीं आराम नहीं, मेरे होठों पे एक तेरे सिवा कोई नाम नहीं. अपना भी याद तुझे करते हैं और कोई काम नहीं. बन गया हूँ मैं तेरा दीवाना, धीरे धीरे से दिल को चुराना. ओ धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, धीरे से दिल को चुराना. कैसा शर्माना, धीरे धीरे से दिल को छुराना. धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल को छुराना. तुमसे प्यार हमें है कितना जाने जाना,
तुमसे मिलकर तुमको है बताना, धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल को छुआना। थैंक यू सो मच आवार, बहुत बढ़िया वाह वाह। तो आवेश, कोई स्पेशल रिक्वेस्ट के पहले हम इनको अब अपने इनको लेते हैं अपनी जो वाइफ की रिक्वेस्ट पे संकल्प का, अगर कोई स्पेशल रिक्वेस्ट हो देना आप, इसके बाद ये लोग दे विल वाइंड अप विद द बर्थडे सॉन्ग लेटर ऑन। यस, तो आप, आई एम वेरी हैप्पी टू हैव रवि जी हियर। विशाल जी थैंक यू वेरी मच, एंड ऑल्सो आई रिक्वेस्ट, आई इनफैक्ट हैव टू थैंक रुचि जी गुप्ता जी जो बॉम्बे से हैं, उन्होंने रविराज जी से मुलाकात करा के आप लोगों को मुलाकात कराई हमारी। चल चलिए प्लीज गो अहेड। यस रवि त्रिपाठी जी, दो गाने और होने हैं, एक तो आखिरी गाना विशाल जी गाएंगे, उसके पहले एक बर्थडे सॉन्ग गा दीजिए, कर दीजिए संकल्प, उनको बुला लीजिए स्वाति जी को।
विशाल भाई बार बार दिन ये आए। हाँ भैया बिल्कुल आप लीजिए और मैं लास्ट का गाना तब तक निकाल देता हूँ एक। साथ गैंग सब लोग गाइए ना, इसमें सब लोग गाइए, माइक सब ऑन रखिए। बिल्कुल बिल्कुल सब लोग गाइए बिल्कुल। इनको इंट्रोड्यूस कर दूं इनको जो जिनकी आज बर्थडे है जी। एक मिनट कहाँ गए ये लोग हैं, ये स्पॉटलाइट वीडियो, ये स्वाति जी हैं, इनका बर्थडे जो हाथ उठा रही हैं उनका। वैसे तो इनकी उम्र 95 साल है बट लगती बड़ी यंग है वैसे। आ, मेरी भी उम्र तो लेकिन फिर भी आपसे 20 साल कमी रह गई। तो मैं 105 साल का तो हूँ, मैं सबसे कहता हूँ। नहीं तो अभी आपका 125 साल। पिछली बार उन्होंने गाना गाया था राजू श्रीवास्तव के, पूरा हुआ वाइफ के लिए। मैं तो मानता हूँ कि अभी हम सब नींद में ही हैं। सो दिस सॉन्ग इज स्लिप फॉर यू। बार बार दिन ये आए और मैं चाहूंगा सब लोग गाएं, जितने लोग हैं जो लोग सब ज्वाइन करिए इसमें, सब खुश रहिए। और ये है कि ऐसे हंसती जैसे आप हंस रही हैं, आप ऐसे हंसती रहें हमेशा, यही ईश्वर से प्रार्थना है। बिल्कुल बिल्कुल। बार बार दिन ये आए, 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 आपकी गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू। ऐसे आप वेरी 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 हैप्पी बर्थडे, और हमेशा आप ऐसे हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, तरक्की करते रहें। और सौभाग्य है आज हमारा के इतना अभी दो गाने और रहेंगे और हम सबका केक पेंडिंग है अभी। केक पेंडिंग है अभी। नहीं नहीं आदरणीय विवेक सर, डॉक्टर साहब आपके लिए मैं इतना ही कहना चाहूंगा। इनका नाम है स्वाति, स्वाति इनका नाम है, इनकी बेटी तारिणी है और इनकी भतीजी है जो समित और संकल्प उनके भाई है। कहाँ से हैं ये लोग? हमको लगा के नहीं हमने इसलिए पूछा कि हमने कहीं लखनऊ से हैं सब लोग, लखनऊ से। हम भी कानीपुर से हैं। हमारा लखनऊ गाना सुनते होंगे शायद, वो जो म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन की गाड़ी आती है तो उसपे हमारा लखनऊ कैलाश खेर का गाना बजता है, तो मेरा ही संगीत है, मैंने और कैलाश खेर ने गाया साथ में। क्या वो लखनऊ स्वच्छ रखे, मतलब उसकी स्वच्छता मिशन के लिए है वो। जी जी अच्छा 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 अच्छा। तो उसमें तो राजू, अच्छा इस गाने पे मैं बताता हूँ, राजू श्रीवास्तव जी ने जो हमारी वाइफ के लिए मैंने कहा था कुछ वर्ड्स कहिए, तो उन्होंने क्या गाना गाया था, तुम जियो 1000 साल, 50,000 और बढ़ाऊ 1,00,000। राजू की कॉमेडी है ना, राजू भाई दोस्त है राजू श्रीवास्तव, तो उन्होंने ये गाना गाया था, तुम जियो 1000 साल, साल के दिन हो 50,000, तो उनका दिन 50,000, 51,000, 55,000 ठीक है। मैं एक गाना गा रहा हूँ, ये गाने की कोशिश कर रहा हूँ और ये प्रोग्राम के लास्ट में गाने का कोशिश था मेरा, अभी सुना देता हूँ और फिर उसके बाद बड़े भैया और उसके बाद सभी से इजाजत। और कुछ इस प्रोग्राम के दौरान कभी कहीं ऊपर नीचे मुझसे हो गया हो तो सबसे क्षमा प्रार्थी हूँ और बहुत बहुत आभार धन्यवाद करना चाहूंगा आदरणीय श्री विवेक गुप्ता जी। आप दिल के पास वाला गाना सुना दीजिए, आप बहुत अच्छा गाते हैं, दिल के पास जो रहती है वो गाएंगे? अच्छा, दिल के पास नहीं, पल पल दिल के पास। क्योंकि आप दिल के डॉक्टर है ना सर। वही मैं पूरी कोशिश करूंगा गाने की, छोटी सी कोशिश रहेगी मेरी। Thank you.
बीतती हो पल पल दिल के पास तुम रहती हो शाम आँखों पर तेरा चल लहराए हर रात यादों की बारात ले आए मैं सांस लेता हूँ तेरी खुशबू आती है एक महका महका सा पैगाम लाती है मेरे दिल की धड़कन भी तेरे गीत गाती है पल पल दिल के पास तुम रहती हो तुझको देखा था मैंने अपने आंगन में जैसे कह रही थी तुम मुझे बांध लो बंधन में ये कैसा रिश्ता है ये कैसे सपने हैं बेगाने होकर भी क्यों लगते अपने हैं मैं सोच में रहता हूँ डर डर के कहता हूँ पल पल दिल के पास आप सब रहते हो सोचोगी क्यों इतना मैं तुमसे प्यार करूं तुम समझोगी दीवाना मैं भी इकरार करूं दीवानों की ये बातें दीवाने जानते हैं जलने में क्या मजा है परवाने जानते हैं जलाते रहना आकर ख्वाबों में पल पल दिल के पास तुम रहती हो जीवन मीठी प्यास ये कहती हो पल पल के पास विवेक जी तुम रहते हो वाह वाह क्या बात है थैंक यू भैया थैंक यू सो मच धन्यवाद आपका छोटी हेलो जी हेलो बहुत बढ़िया आपने गाया है हेलो और आरती जी ठीक है ओके आप रवि त्रिपाठी जी मुकुल जी आखिरी मैं सुनाता हूं डॉक्टर वर्मा कुछ कहना चाहते हैं नहीं नहीं मैं कह रहा हूँ बहुत ही शानदार और बहुत ही रिलैक्सिंग और बहुत ही एंजॉयबल इवनिंग रही एंड थैंक यू फॉर ऑर्गेनाइजिंग इट इट वाज अ रियली वंडरफुल एंड एंजॉयबल इवनिंग थैंक यू सिंगर्स एक गाना सुन के रवि त्रिपाठी का एक गाना और है दिस सॉन्ग इज वेरी आई रियली लव द सॉन्ग थैंक यू विशाल इट वाज वंडरफुल आभार सर आभार धन्यवाद सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया ये मैं विवेक भाई आखिरी गाना सुनाता हूँ
जी, और ये सबको एक बहुत अच्छा सा मोटिवेशनल सॉन्ग है, और इसको लिखने वाले योगेश जी मेरे बहुत प्रिय थे, योगेश जी, गीतकार योगेश जी, और वो नहीं रहे भैया तो, इस शाम का आखिरी है जी, आखिरी इस शाम का है आखिरी शाम शाम का आखिरी है, हमें अभी बहुत सारा काम करना है जी, इसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे एवरी मंथ या एवरी सेकंड सैटरडे, रवि जी थैंक यू जी जी, बिल्कुल बोलिए आप बोल रहे थे ओके रवि जी थैंक यू फॉर लेटिंग मी सिंग, अरे अरे मैम थैंक यू सो मच, कहां तक ये मन को अंधेरे चलेंगे, उदासी भरे दिन कभी तो ढलेंगे, कहां तक ये मन को अंधेरे चलेंगे, उदासी भरे दिन कभी तो ढलेंगे, कभी सुख कभी अपने आप की, और किशोर दा सुनाइए लास्ट गाना, मैंने भी किशोर दा को डेडिकेट किया था एक गाना, फिर आप बिल्कुल कोशिश रहेगी भैया पक्का, कौन सा सुना रहे हैं पता है, या समित से पूछ ले, समित संकल्प समित से पूछ लो कौन सा गाना सुनना है, या आप इनको छोड़ दिया जाए इनके ऊपर, I think singer should have the final choice, let him sing the song of his own choice, ठीक है, बहुत ही खूबसूरत सॉन्ग आप सबके लिए किशोर दा का, किशोर गार राजेश खन्ना नहीं, मेरे महबूब कयामत वो नहीं, बिकॉज़ आई डोंट नो व्हाट इट इज, वही होगा सर, वही कर देते हैं, मेरे महबूब कयामत होगी, चलेगा, सुनना है, ओके चलिए, मेरे महबूब कयामत होगी, ओके डन, थोड़ा सा चलिए सर एक ये गाना, आप सबको डेडिकेट, मेरे महबूब कयामत होगी, आज रुसवा तेरी गलियों में मोहब्बत होगी, नाम निकले जान जब इस दिल ना का मुझसे रुख सत हो।
तेरी गली में आता सनम नगमा वफा का गाता सनम तुझसे सुनाना जाता सनम फिर आज घर आया हूँ मगर ये कहने मैं दीवाना खत्म बस आज ये बहशत होगी आज रुसवा तेरी गलियों में मोहब्बत इसलिए हम लोगों ने ये प्रोग्राम रखा और बाई चांस दो लोगों की बर्थडे भी निकल आई उस दिन और ये हम तो जितने लोग जुड़े उनसे ज्यादा लोग जुड़ने की अगली बार हम लोग करेंगे और those who have been wanting to, there were more, two more people who wanted to sing actually, वो अगली बार उनको accommodate कर लेंगे and sir, let us I think it would be wonderful, I would like to dedicate something to the theory of the corona warriors if possible, the give me the 45 seconds otherwise it's okay okay, Umesh Mehta ji, aap, can you introduce yourself? Yeah, actually I got this invite from one of my friends but I know so many doctors there in Apollo Dr. Pradeep Jain, Dr. P.R. Dhingra, and so many others there. But actually, I sang one the clip of 45 seconds just to boost the morale of the doctors. And here I play. And from the bottom of my heart, I just dedicate it to the corona warriors. And here it goes. खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है मेरा खुदा बड़ा है खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं मुश्किलों से कह दो There it is. So I thank you very much for giving the opportunity. I think it went off to you properly. Thank you, Vivek ji. Thank you so much. बहुत अच्छा लगा मिलके. रवि जी बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके. Thank you very much. आपकी you have a lovely voice. विवेक भाई बाय बाय और अंशु भैया बड़े भैया प्रणाम प्रणाम भैया विवेक जी दो लाइनें एक चीज लास्ट चीज बताना चाह रहा था हमारे इस प्रोग्राम में रामदास थावले साहब और हेल्थ मिनिस्टर उत्तर प्रदेश जयप्रताप जी को आना था
दोनों कहीं बिजी हो गए, लेकिन मेरे ख्याल से जो गाना उन्होंने गा दिया अपने कैलाश विजयवर्गीय साहब ने, दैट वाज एक्सीलेंट आई थिंक। और मैं अपने अपने कोलीग डॉक्टर प्रदीप जैन जो साथ में जुड़े हमारे, और डॉक्टर रमनपुरी भी जुड़े थे बीच में साथ में, ऑल दोस हु जॉइंड अस ड्यूरिंग दिस प्रोग्राम, एंड सीमा जी को नेक्स्ट प्रोग्राम में लेंगे, शी वांटेड टू सिंग अ सॉन्ग, तो टाइम इज लिमिटेड, वी आर ऑलरेडी लेट बाय मोर देन वन आवर। आई थैंक बोथ, दिल से कहते हैं बॉटम फ्रॉम द हार्ट, बॉटम ऑफ द हार्ट, क्या डॉक्टर साहब क्या कहते हैं, अपने विशाल जी को और दिलीप सेन जी को, रवि त्रिपाठी जी को, कैलाश विजयवर्गीय साहब को, डॉक्टर जैक लुविन फ्रॉम अमेरिका, डॉक्टर फयाज शॉल उनकी डॉटर, all these people who joined us, and the rest will be joining us in the next program. We will try to do it once a month or at least once in 2 weeks. Dr. Mukul, agli baar aapko bhi gana gana padega. Actually, Dr. Subra also wanted to sing, but he could not join it. Inhone kaha main aaunga gana gaunga. In the next program, we'll have it. So these two established or budding stars, who jo ki Bollywood industry ke kal ke Kishore Kumar aur Mohd Rafi hain, ya aaj ki bhi keh sakta hoon main, inko bahut bahut shubhkamnaen. और जब भी आप मिलेंगे, हम लोग बॉम्बे मिलेंगे, रवि जी आप बॉम्बे रहते हैं ना इस समय? बिल्कुल बॉम्बे में रहता हूं मैं। बॉम्बे में किस तरफ रहते हैं? बॉम्बे में एक इंपीरियल हाइट करके बिल्डिंग है, ओशिवरा में ही, बड़ी पॉपुलर सी बिल्डिंग है, हमारे साथ कई सारे लोग, तो बस वहीं पे एकदम लोखंडवाला के पास, बिल्कुल लोखंडवाला अंधेरी वेस्ट। और खुशबू यादव जी ने अच्छा गाना गाया, एंड वी कुड सेलिब्रेट द बर्थडे आल्सो, सो आई एम थैंकफुल टू एवरीबॉडी फॉर जॉइनिंग इन दिस प्रोग्राम, एंड वी विल जी जी, मैं ये दो लाइनें सिर्फ और सिर्फ पूरी दुनिया के डॉक्टर्स, हिंदुस्तान तो हमारी जान हमारी शान, यहाँ के डॉक्टर हैं, लेकिन साथ साथ में पूरी दुनिया के डॉक्टर्स, क्योंकि इस महामारी ने ऐसा अपना रूप दिखाया है, तो इसमें हर किसी कहीं भी देश किसी शहर में डॉक्टर्स हों, उन्होंने और जाए वो हॉस्पिटल कर्मचारी सिस्टर्स हमारे और भी स्टाफ सबके लिए सिर्फ दो लाइनें। रुक जाना नहीं कहीं हार के, कांटों पे चल के मिलेंगे साए बहार के, रुक जाना नहीं तू कहीं हार के, कांटों पे चल के मिलेंगे साए बहार के, ओ राही सभी डॉक्टर्स को दिल से सलूट है, सब प्रणाम है, बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद आदरणीय विवेक गुप्ता जी और आपकी पूरी टीम का, बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया। डॉक्टर पी के अशोकन आल्सो जॉइन फ्रॉम आवर फ्रेंड ग्रुप फ्रॉम केरला, बट ही इज आई थिंक ही जस्ट क्विट, अभी लीव कर गए मीटिंग से, बहुत अच्छे लोग हैं सब लोग, हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट टाइम, विल पॉपुलराइज इन अ बेटर वे, दिस वाज फेसबुक लाइव आल्सो, एंड वंस अगेन आई थैंक यू फॉर दिस गिविंग मी, मुझे संगीत का शौक है, मैं गा नहीं पाता हूं, तो मैं कोशिश करता हूं आप लोगों से सीखूं कुछ, रवि जी आप सिखाइएगा मुझे, जो करते हैं वो शायद कोई और कर पाए, क्योंकि आप दिल के डॉक्टर हैं और दिल से ही हमारे मिलेंगे, मजा आएगा बॉडी का, कभी आइए बताइए मुझे, यस यस, तो भैया बढ़िया प्रणाम डॉक्टर साहब, प्रणाम, आप सबसे इजाजत है, थैंक यू विशाल, बाय बाय। अनु मलिक जी ने वादा किया है कि मुझे पराठे खिलाएंगे जब मैं बॉम्बे आएगा, तो साथ में हम लोग मिलेंगे सब, अनु जी हमारे जज थे इंडियन आइडल सीजन 2 में जब मैं था, तो बिल्कुल आइए आप मुंबई मिलते हैं, जी जी ठीक है डॉक्टर साहब, मैं एंजियोप्लास्टी करता हूं, इन्होंने जैसे बताया मैं तार का काम करता हूं हार्ट अटैक के केसेस में, व्हिच इज माय पैशन, मेरा YouTube आप देखिएगा डॉक्टर विवेक गुप्ता कार्डियोलॉजिस्ट करके, तो आई हैव लॉट ऑफ पेशेंट्स, काफी लोगों के हैं और ऑपरेशंस भी हैं, सो प्राउड ऑफ यू, सो प्राउड ऑफ यू, थैंक यू सर, आभार, बहुत बहुत धन्यवाद, जय भारत, बाय, जय हिंद, जय भारत, गुड नाइट, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू विवेक।